السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. سب سے پہلے ہر طرح کی حمد و ثنا عظمت اور بزرگی کبریائی اور بڑائی اللہ رب العزت کے لیے لائق و زیبا ہے جس کی نعمتیں بے شمار ہیں جس کے احسانات انگنت ہیں. اللہ رب العالمین خود عظیم ہے, اس کا کلام بھی بہت عظیم ہے, اور اس کے اس عظیم کلام کو سمجھنے کے لیے, اس کی برکتوں سے اپنے ذہن و دماغ کو منور کرنے کے لیے, اللہ تعالیٰ کے اس عظیم کلام کے گہرائیوں میں جا کر کے اس کی معانی سے اپنی زندگی کو زینت بخشنے کے لیے آج ہم اپنی اس ورچوئل تفسیر قرآن کی مجلس میں جمع ہوئے ہیں. سب سے پہلے تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے یہاں پر جمع ہونے کو, ہماری حاضری کو اللہ رب العالمین قبول فرمائیں. اللہ رب العالمین ہمارے دلوں میں اخلاص کی نعمتیں عطا فرما دے. اللہ رب العالمین ہم کو علم کا سچا طلبگار بنائیں. اللہ رب العالمین قرآن کو گہرائی سے سمجھنے والا بنائیں, اور جو کچھ قرآن مجید میں ہم سمجھیں اللہ تعالی ہم کو اپنی زندگی میں اس کو نافذ کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں. اللہ رب العالمین قرآن کو ہمارے دلوں کا نور بنا دے, ہماری آنکھوں کا سکون بنا دے. اللہ رب العالمین ہم کو قرآن کا ساتھی بنا دے, قرآن کو ہمارا ساتھی بنا دے. اللہ رب العالمین قرآن مجید کو ہمارے مسائل کا حل اور ہمارے غموں کا علاج بنا دے, ہماری پریشانیوں کو دور کرنے والا بنا دے. اللہ رب العالمین اس قرآن سے جڑنے کی ہم کو توفیق عطا فرمائے, اس امت کو قرآن پر متحد فرمائے, اللہ کی اس رسی کو مضبوطی سے تھام لینے کی ہم کو توفیق نصیب فرمائے, اور اس قرآن کے ذریعے سے اپنے اختلافات اپنی نظریاتی مسلکی اعتقادی گمراہیوں کو امت کو ختم کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. الحمدللہ تین ہفتے کے ایک گیپ کے بعد ہم دوبارہ تفسیر قرآن کی اس مجلس میں حاضر ہیں. تو میں سب سے پہلے آپ کا استقبال کرتا ہوں, آپ کو تفسیر قرآن کی اس مجلس میں خوش آمدید کہتا ہوں. الحمدللہ ہم نے سورۃ الفاتحہ کی تفسیر گہرائی کے ساتھ دیکھی, اس کے معنی پر غور کیا, اور مجھے اس بات کی پوری امید ہے کہ سورۃ الفاتحہ کی تفسیر سے پہلے نمازوں میں سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہوئے آپ کے ذہن میں جو معنی ہوتے تھے, سورۃ الفاتحہ کی تفسیر اگر آپ نے مکمل سنی ہے, اس کی آیتوں کی گہرائی میں جا کر کے جو معانی کے حسین اور خوبصورت زاویہ آپ نے سمجھے ہیں, سورۃ الفاتحہ کی تفسیر ختم کرنے کے بعد اب جب آپ سورۃ الفاتحہ سے نماز میں گزرتے ہوں گے, آپ کی زبان سے سورۃ الفاتحہ کے عظیم کلمات اور سورۃ الفاتحہ کی عظیم آیتیں نکلتی ہوں گی, تو ان معانی کی گہرائیوں میں آپ مزید جانے کی صلاحیت رکھتے ہوں گے, اور سورۃ فاتحہ کی معنی میں جو بہت سارے پہلو ہیں ان پہلوؤں نے آپ کے قرآت کو, آپ کی تلاوت کو اور حسین بنا دیا ہوگا, آپ کی نمازوں کو اور خوبصورت بنا دیا ہوگا. قرآن مجید پڑھنے کا مقصد یہی ہے کہ آدمی ہدایت کے راستے پر آگے سے آگے بڑھتا چلا جائے. قرآن مجید پڑھنے اور پڑھانے کا مقصد یہی ہے کہ ہماری زندگی میں, چاہے ہماری زندگی کے انفرادی مسائل ہوں, چاہے ہماری زندگی کے اجتماعی مسائل ہوں, ہمارے ہر مسئلے کا حل اللہ تعالیٰ نے اس کلام مجید میں رکھا ہے. امت کو زوال سے نکالنے کا اگر کوئی راستہ ہے تو یہ قرآن مجید ہے. اس لیے ہر مسلمان پر یہ واجب ہے کہ وہ اپنی سطح پر جتنا ہو سکے قرآن کی دعوت کو عام کرے.
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पर चलने वाले उम्मती के लिए वाजिब है कि वो ये समझे कि अल्लाह के नबी सल्लम का रास्ता कुरान की तरफ दावत देने का रास्ता था। फज़क्किर बिल्कुरआन मन यखाफ़ वईद, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया था कि आप कुरान से नसीहत करें उन लोगों को जो वईद से डरते हैं। तो ये रास्ता कुरान को पढ़ने पढ़ाने का, कुरान को समझने समझाने का रास्ता अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता है, ये सहाबे किराम का रास्ता है। दुनिया में इससे अफजल, इससे बेहतर, इससे आला कोई काम नहीं हो सकता कि कुरान मजीद पढ़ा और पढ़ाया जाए। इसलिए कुरान मजीद पढ़ने और पढ़ाने वालों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन लोग करार दिया है। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में बेहतरीन लोग वो हैं जो कुरान पढ़ते और पढ़ाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस दुनिया के बेहतरीन इल्म और बेहतरीन मजलिस में अल्हम्दुलिल्लाह आज हम जमा हुए। इंसानी जिंदगी में बहुत सारे उलूम हैं, बहुत सारे मारिफ हैं, बहुत सारी साइंसेज हैं, लेकिन तफसीर के इल्म की बराबरी कोई इल्म नहीं कर सकता, क्योंकि इल्म का मकाम मौजू के मकाम से तय होता है। उलमा कहते हैं शर्फुल इल्मी बिशर्फिल मालूम, किसी भी इल्म का मकाम उसके ऑब्जेक्ट से, उसके सब्जेक्ट से तय होता है कि वो जो इल्म है उसका सब्जेक्ट क्या है। जैसे टिब का सब्जेक्ट जो है वो इंसान की सेहत और उसकी उसका जिस्म है, तो क्योंकि इंसान अपनी सेहत और अपने जिस्म का बहुत ख्याल रखता है, इसलिए हमारे जमाने में जो टिब का इल्म है, मेडिकल साइंस का इल्म, उसकी बहुत अहमियत है। इंजीनियर इंजीनियरिंग जो है उसका, सिविल इंजीनियरिंग है, तो उसका सब्जेक्ट क्योंकि इंसान की इमारतें हैं, तो जितना इमारतों की अहमियत है उतना ही सिविल इंजीनियरिंग की अहमियत है। तो हर साइंस का जो एक सब्जेक्ट होता है और उसके सब्जेक्ट के हिसाब से उस मौजू की अहमियत तय होती है। तफसीर का सब्जेक्ट क्या है? तफसीर का सब्जेक्ट अल्लाह का कलाम है, तफसीर का मौजू अल्लाह ताला का कलाम है। तो अल्लाह ताला का कलाम क्योंकि खुद बहुत अजीम है, लिहाजा तफसीर के इल्म की बराबरी कोई इल्म नहीं कर सकता। अल्हम्दुलिल्लाह हम तफसीर के इस मजलिस में शामिल हुए हैं और मुझे, मैं अपनी बहुत बड़ी खुशनसीबी समझता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझको ये तौफीक दी, और बगैर अल्लाह की तौफीक की ये मुमकिन ही नहीं था। मैं बल्कि ये खुशकिस्मती समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने इस अजीम काम के लिए मेरा इंतखाब किया कि मैं अल्लाह की, अल्लाह के इस कलाम की आयतों की तफसीर हमारे अल्लाह के नबी, हमारे खुद कुरान की आयतों से, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों से, और उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा से जो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तलबा और शागिर्द थे, और उनके शागिर्दों यानी ताबईन और सलफ से जो कुरान मजीद की तफसीर के हवाले से जो भी मनकूल है उनको चुन चुन करके आप लोगों की खिदमत में ला करके रख दूँ। मैं शुरू में ही ये वजाहत कर देना चाहता हूँ कि मैं कोई मुफस्सिर कुरान नहीं हूँ, मैं कोई इतना इल्म में इतने ऊँचे मरतबे पे नहीं पहुँचा हुआ हूँ कि मैं खुद कुरान मजीद की तफसीर करूँ। मेरा काम ये होता है कि मैं आप लोगों के और अल्लाह के नबी, सहाबा और सलफ के दरमियान एक वास्ता बन करके हमारे उलमा ने जो तफसीर की किताबों में मोतियाँ बिखेरी हैं तफसीर की, मैं एक गवास की तरह जो तैरने वाला होता है और समंदर में तैर करके मोतियाँ चुनता है, तो मैं तफसीर की किताबों की गहराइयों में उतर के खूबसूरत मोतियाँ जो मुझको मिलती हैं वो ला करके मैं आपकी खिदमत में रख देता हूँ। तो मैं खुद कोई मुफस्सिर नहीं हूँ, मेरा काम यह है कि तफसीर की किताबों में सूरतों के हवाले से जो हमारे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में और सलफ के अकवाल में जो भी माना खेज बातें मिलती हैं, जिनका ताल्लुक हमारे इल्म और अमल से है, जिनसे, जिनके जरिए से हम अपने दीन की, अपने दुनिया की, अपने किरदार की इसलाह कर सकते हैं, वो मोतियाँ चुन करके ला करके मैं आपकी खिदमत में रख देता हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह सूरतुल फातिहा के इख्तिताम के बाद हमने सूरतुल बकरा की तफसीर का आगाज आज से किया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम हुस्ने नीयत के तलबगार हैं कि अल्लाह ताला हमारी नीयतों में इखलास अता फरमाए। अल्लाह ताला हमको खालिसतन लिवजहिल्लाह, सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए कुरान मजीद को पढ़ने वाला और समझने वाला बनाए। ये बहुत अफसोस की बात होगी कि इतना अजीम काम हम दुनिया में अपनी नामवरी के लिए करें। अगर तफसीर की क्लास, कुरान पढ़ने और दीन का इल्म हासिल करने का मकसद ये बन जाए कि लोग हमको जी इल्म समझने लगें, हमारे पास कोई सर्टिफिकेट हो जाए जिसको हम लोगों को दिखाएं, अगर तफसीर की और कुरान की दुरूस में शामिल होने का मकसद ये हो कि हम नुमाया हो जाएं और हमारा मकाम मर्तबा लोगों की निगाह में बढ़ जाए, तो ये बहुत अफसोस की बात होगी कि इतने बड़े अजर का काम, उसके अजर को हम जाया कर दें दुनिया में अपने जैसे चंद लोगों की नज़र में बड़ा अपने आप को साबित करने के लिए। तो हर तालिबे इल्म को ये चाहिए कि हर तरह के इल्म से पहले अपनी नीयतों में इखलास पैदा कर लें। तफसीर के हवाले से बहुत सारी हमारी गुफ्तगू हो चुकी है, तो मैं बहुत ज़्यादा तमहीद में ना जाते हुए आज के दर्स का आगाज करता हूँ, सूरतुल बकरा की तफसीर का आगाज करता हूँ। आज के दर्स में इंशाअल्लाह ताला हम सूरतुल बकरा का तआरुफ देखेंगे, और ये हमारा पूरा दर्स इंशाअल्लाह ताला सूरतुल बकरा के इंट्रोडक्शन पर ही
मुश्तमिल होगा, क्योंकि सूरतुल बकरा कोई आम सूरत नहीं है। सूरतुल बकरा का बड़ा मकाम है, बड़ा मर्तबा है, और कितना बड़ा मकाम और मर्तबा इंशाअल्लाह ताला वो अभी आप लोगों के सामने आएगा, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों से और सलफ के अकवाल और तर्ज अमल से हम सूरतुल बकरा की अहमियत आप लोगों के सामने रखेंगे, तो आपको समझ में आएगा कि ये कोर्स कोई आम कोर्स की तरह नहीं है और ये सूरत कोई आम सूरत की तरह नहीं है। इसकी बड़ी अहमियत है तलबा के लिए, एक आम मुसलमान के लिए सूरतुल बकरा बहुत अहमियत रखने वाली सूरत है। लिहाजा हर मुसलमान को चाहिए कि वो सूरतुल बकरा को अपना अपना साथी बना ले, उसके साथ उठने बैठने वाला बन जाए, उसको हिफ्ज करे, उसके मानी पे गौर करे, और उसकी कितनी अहमियत इंशाअल्लाह ताला हम आगे इंशाअल्लाह ताला एक मुस्तकिल मौजू के तहत उसको देखेंगे। फिलहाल हम सूरतुल बकरा के नाम से आगाज करते हैं कि सूरतुल बकरा के नाम क्या क्या है। नाम के बारे में एक बात आपको मैं बता दूं कि अरबों के यहाँ एक उसूल ये होता था कि कसरतुल तदुल्लु अला कसरतिल मुसम्मा। मेरे ख्याल से गालिबन में सूरतुल फातिहा की तफसीर में भी ये बात आपको बता चुका हूँ कि अरब जो हैं जब किसी चीज से बहुत मोहब्बत करते थे तो उसके बहुत नाम रखते थे, तो जिस चीजों का ज्यादा नाम होना उनके शर्फ पर दलालत करता है। जितने ज्यादा नाम है, यानी आप देखिए सूरतुल फातिहा के बारे में मैंने बताया था कि सूरतुल फातिहा के बहुत ज्यादा नाम रखे गए, क्यों? क्योंकि सूरतुल फातिहा से बड़ी मोहब्बत अहले ईमान को होती है, अल्लाह के भी सूरतुल फातिहा का बड़ा मकाम है, तो सूरतुल फातिहा के बहुत नाम है। अल्लाह ताला के कितने नाम है, अल्लाह के इतने नाम है कि हम जानते नहीं लगे कितने नाम है। तो क्योंकि मोमिन बंदा अल्लाह से बहुत मोहब्बत करता है, जब आप किसी से मोहब्बत करते हैं तो उसके बहुत सारे नाम रख देते हैं। आपने देखा होगा कि बच्चों से जब कोई बहुत मोहब्बत होती है तो बच्चों के हम बहुत सारे नाम रख देते हैं, एक असली नाम के अलावा भी उनको बहुत सारे नामों से हीरा मोती और लड्डू पेड़ा क्या क्या नाम लोग रख देते हैं अपने बच्चों का। तो ज्यादा मोहब्बत जिससे होती है उसके नाम ज्यादा रखे जाते हैं। अरबों में अरबों को ऊंट से बहुत मोहब्बत थी तो ऊंट के बहुत सारे आपको हजारों नाम ऊंट के मिल जाएंगे। तलवारों से बहुत मोहब्बत थी तो तलवारों के आपको हजारों नाम मिल जाएंगे, शेर के हजारों नाम आपको मिल जाएंगे। तो ज्यादा नाम किसी चीज की अजमत पर दलालत करते हैं, उसकी फजीलत पर दलालत करते हैं। तो सूरतुल बकरा के भी बहुत सारे नाम हैं, कुछ एक नाम मैंने आप लोगों के सामने मुंतखब किए हैं। सबसे पहला सूरतुल बकरा का जो मशहूर नाम है वो है सूरतुल बकरा, अल बकरा। अल बकरा का मतलब होता है गाय, आप लोग जानते हैं गाय किसको कहते हैं। ये नाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से साबित है, यानी कुछ नाम ऐसे होते हैं जो खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखे हैं और कुछ नाम वो होते हैं जो बाद के लोगों ने, सलफ ने या बाद के लोगों ने उसकी सूरत की कोई खसूसियत देख करके या उसमें कोई एक नाम देख करके, कोई एक लफ्ज देख करके उसका नाम दे दिया होता है। तो सूरतुल बकरा का नाम सूरतुल बकरा किसने रखा? सूरतुल बकरा का नाम सूरतुल बकरा खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखा। सही मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं ला तजअलू बुयूतकुम कुबूरा, अपने घरों को कब्रें मत बनाओ, अपने घरों को कब्रस्तान मत बनाओ। फइन्नल बैतल्लज़ी तुक़्रा फीही सूरतुल बकरा ला यदखुल शैतान, कि वो घर जिसके अंदर सूरतुल बकरा पढ़ी जाती है। यहाँ अल्लाह के नबी सल्लम ने खुद इस सूरत का नाम सूरतुल बकरा रखा कि जिस घर में सूरतुल बकरा पढ़ी जाती है शैतान उस घर के अंदर दाखिल नहीं होता। ये सही मुस्लिम की रिवायत है। यहाँ एक बात मैं आपको बता दूं कि एक रिवायत के अंदर ये आया है कि सूरतुल बकरा नहीं कहना चाहिए, बल्कि कहना चाहिए सूरतुन तुज़कर फीही अल बकरा, कि यानी अल्लाह के नबी की तरफ एक हदीस मंसूब की जाती है कि सूरतुल बकरा मत कहो बल्कि कहो वो सूरत जिसमें बकरा का जिक्र आया है। ये रिवायत सनदन ज़ईफ है, इसके ये बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है। तो हो सकता है कभी आपकी नजर से रिवायत गुजरे और आप कंफ्यूज हो जाए, तो मैं आपको बता दूं कि इस तरह की कोई बात नहीं आई है। अल्लाह के नबी ने खुद सूरतुल बकरा को सूरतुल बकरा कहा है। तो ये कहना कि सूरतुल बकरा नहीं कह सकते, कहना चाहिए कि वो सूरत जिसमें बकरा का जिक्र आया है, ये बात सही नहीं है। बल्कि अल्लाह के नबी ने खुद सूरतुल बकरा कहा है, बल्कि मेरे ख्याल से एक सहाबी बाज मरतबा साहब और मेरे ख्याल से खाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी सूरा के बगैर अल बकरा भी इसको कहें, यानी अगर कभी आप कहें सूरतुल बकरा तो भी ठीक है और अल बकरा कह दें तो भी ठीक है। यानी अल बकरा जब कॉन्टेक्स्ट में कहेंगे तो उससे सूरत ही मुराद होगी। यानी एक सहाबी कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज में अल बकरा पढ़ी, तो जाहिर सी बात है वहां अल बकरा पढ़ी का मतलब सूरह बकरा पढ़ी। तो बगैर सूरत के भी अगर किसी कॉन्टेक्स्ट में खास सूरत निकाल करके लफ्ज अल बकरा कह दें तो भी कोई हर्ज की बात नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी गालिबन साबित है इकराउल बकरा इस तरह के अल्फाज हैं, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा सहाबा से भी साबित है कि वो सूरत के बगैर अल बकरा भी इसको कहते थे। बकरा का माना गाय होता है, ये आप लोगों को मैंने बता दिया है। अब बकरा नाम रखने का मकसद क्या है, बकरा क्यों नाम रखा गया? तो देखिए बकरा नाम रखने का मकसद ये है कि क्योंकि इस सूरत के अंदर एक वाकया आया है गाय का, गाय को ज़बह करने का। वो इंशाअल्लाह ताला जब वो वाकई आएगा जिस जगह पर तो तफसीलात इंशाअल्लाह ताला आप लोगों के सामने रखी जाएंगी, लेकिन क्योंकि इसमें गाय का लफ्ज आया है और गाय का एक वाकया बयान किया गया है तो उसको अलामत के तौर पे
मुंतखब करके इस सूरत का नाम सूरतुल बकरा रखा गया है, क्योंकि वो वाकया कुरान मजीद में सिर्फ सूरतुल बकरा ही के अंदर आया है और किसी सूरत में उस वाकये का जिक्र नहीं आया है। तो जब सूरतुल बकरा कहा जाता है तो जहन में ये बात आ जाती है कि अच्छा वही सूरत जिसमें वो बकरा यानी गाय वाला वाकया आया है और ये यही सूरतुल बकरा है। कुरान मजीद में एक ये तो एक बात हो गई कि बकरा क्यों नाम रखा गया। कुरान मजीद के अंदर आप एक बात याद रखें, क्योंकि अभी हम शुरुआत कर रहे हैं तफसील की, कि कुरान मजीद के अंदर सूरतों के जो नाम रखे जाते हैं वो सूरतों का मौजू नहीं होते आमतौर पे। आमतौर पे जो सूरतों के नाम होते हैं जरूरी नहीं कि वो सूरतों का मौजू भी हों। यानी जैसे हम आमतौर पे इस जमाने में जब कोई किताब लिखते हैं या कोई मजमून लिखते हैं तो हम जो उनवान लगाते हैं उस किताब के ऊपर या उस मजमून के ऊपर, हमारा उनवान लगाने का मकसद क्या होता है कि भाई हमने ये उनवान लगाया है और इसके नीचे जो कंटेंट आएगा किताब में या हमारे मजमून में जो कंटेंट होगा वो असल में उस उनवान ही के हवाले से होगा जो उनवान हमने लगाया है। लेकिन कुरान मजीद की सूरतों में ये मामला नहीं होता। ये जरूरी नहीं है कि जो उनवान लगा दिया गया है सूरत में सिर्फ उसी पर बात होगी। यानी ऐसा नहीं कि ये गाय वाली सूरत है तो उसमें सिर्फ जो है गाय ही का जिक्र आएगा, नहीं, वो बस एक अलामत के तौर पे सूरतुल बकरा उसका नाम रख दिया गया है। बाकी क्योंकि कुरान मजीद की सूरतें खासतौर पर आप सूरह बकरा ही को आप देख लें, इसमें मजामीन का तनव्वु बहुत है, डायवर्सिटी बहुत है, बहुत सारे मौजूदात पर गुफ्तगु की गई है, तो कोई एक उनवान उसको नहीं दिया जा सकता था, क्योंकि भाई इसमें तो सूरतुल बकरा में जो है वो ईमान पर भी गुफ्तगु है, अकीदे पे गुफ्तगु है, इस्लाम के अरकान पे गुफ्तगु है, नमाज के बारे में बात की गई है, जक़ात के और सदक़ात के हवाले से इतनी सारी आयतें हैं, हज है, जिहाद है, रोज़ा है, निकाह है, तलाक है, तो आखिर कौन सा उनवान दे दिया जाता जो सारी चीजों को शामिल हो जाता। तो एक ऐसा उनवान दिया गया जो बस एक अलामत है कि ये अलामत है कि इस सूरत के अंदर बकरा का जिक्र आया है, बकरा के वाक़े का जिक्र आया है। बाकी इस सूरत में बहुत तनव्वो है, इसके अंदर बहुत डाइवर्सिटी है, इसमें बहुत ज्यादा कई एक मजामीन जमा हो गए, तो मजमून के लिहाज से वो नाम नहीं रखा गया। यानी नाम जो है वो मजमून को रिफ्लेक्ट नहीं करता, वो मजमून को रिप्रेजेंट नहीं करता, वो मजमून की नुमाइंदगी नहीं कर रहा कि इसके अंदर कौन कौन से मजामीन है। कभी ऐसा होता है कि कोई सूरत ऐसी होती है जिसका नाम उसके मजमून से मुताबिकत रखता है, यानी उसके मजामीन नाम से मुताबिकत रखते हैं। मसलन आप बताइए कोई ऐसी सूरत जिसका नाम जो है उसके उनवान के मुशाबे हो, यानी ऐसा नाम दिया गया हो जो वाकईतन उसके मजामीन का भी उससे ताल्लुक है, आप में से कौन बताएगा? एक तरफ ही मैं बोलते रहूंगा तो मैं तकरीरी करने लग जाऊंगा। सूरा यूसुफ, हाँ सूरा यूसुफ का बहुत बेशतर हिस्सा जो है वो हाँ सूरा रहमान, सूरा काफ़िरुन। छोटी सूरतों में तो जाहिर सी बात है बहुत ज्यादा मजामीन नहीं होते हैं। हाँ छोटी सूरतें आप जिक्र करेंगे तो छोटी सूरतों में तो मजामीन ज्यादा होते नहीं, तो जाहिर सी बात है कि उसमें कोई उनवान होता है तो वो उनवान जो है हाँ सूरा निसा। असल में मैं चाह रहा था कि कोई सूरत निसा बोले, ठीक है जज़ाकुमुल्लाह खैरा। सूरतुन निसा में आप देखेंगे ना कि सूरतुन निसा का नाम भी सूरतुन निसा है और सूरतुन निसा के मजामीन भी ज्यादातर खवातीन से मुताल्लिक हैं, उसमें औरतों ही के मामले बहुत ज्यादा जिक्र किए गए, अक्सर जो मौजूआत हैं उनका किसी ना किसी तरह से ताल्लुक खवातीन के साथ है। तो ये कि लेकिन ये ऐसा हमेशा नहीं होता है, ये कभी होता भी है कि बात सूरतों के अंदर जो है वो मजामीन नामों से मुताबिकत रखते हैं और कभी ऐसा होता है कि नहीं भी रखते हैं। तो बहरहाल सूरतुल बकरा इसका सबसे मशहूर नाम है और ये सूरत जो है वो इसको अल बकरा का नाम इसलिए नहीं दिया गया कि इसमें गाय के हवाले से तफसीलात बयान की जाएंगी, बल्कि इसमें गाय का एक वाकया जिक्र किया गया है, गाय को ज़बह करने का एक वाकया जिक्र किया गया है। बनू इसराइल के लोगों को अल्लाह ताला ने एक सबब से गाय ज़बह करने का हुक्म दिया था, वो वाकया यहाँ पर मौजूद है। जब इंशाअल्लाह ताला वो वाकया तफसील में आएगा तो उसकी तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी, लेकिन उस वाकये को एक निशानी बना करके सूरतुल बकरा इस सूरत का नाम रखा गया है। अच्छा इससे ये भी वाजह हो जाए ना कि बाज़ मरतबा में कहते हैं अरे फलां चीज़ को देखो उसका उनवान जो है उसको कुरान मजीद का एक बाकायदा चैप्टर, हमने एक चैप्टर बोलते हैं आमतौर पर, बहुत सारे लोग तो कहते हैं कि वो देखो कुरान मजीद के एक चैप्टर का नाम ही रख दिया गया तो इसका मतलब कि वो बहुत अजीम चीज़ है। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि किसी चीज़ को कुरान का नाम रख देना ये उसकी अजमत की दलील नहीं है, वरना तो एक सूरत का नाम सूरह काफिरून भी है तो क्या काफिर भी बहुत अजीम होते हैं? निबाज लोगों को देखा गया कि वो इस्तेदलाल करते हैं कि देखो फला चीज को अल्लाह ताला ने बाकायदा सूरत का नाम ही फला रख दिया है तो ये उसकी अजमत की दलील है। तो जरूरी नहीं कि कुरान मजीद में जो है वो किसी चीज का नाम रख दिया गया हो सूरत के तो वो चीज जो है वो अफजल हो जाए और वो अजीम हो जाए, वरना कुरान मजीद में तो काफिरून भी सूरतुल काफिरून भी एक है तो क्या वो भी अजीम है? माउन कहा गया तो क्या वो भी अजीम है? तो सूरत का नाम होना उस चीज के अजमत की दलील नहीं है। तो गाय का नाम, गाय के नाम से एक सूरत आ गई तो इसका मतलब नहीं कि गाय जो है वो कोई बहुत अजीम शय है।
पहला नाम सूरतुल बकरा, दूसरा जो है वो अज़हरा। अज़हरा जरा मुझको बताइए तो अज़हरा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबियात में से किस सहाबिया का लकब था? अज़हरा। हज़रते फातिमा रज़ी अल्लाह तआला। तो अज़हरा का मतलब क्या होता है? अज़हरा का मतलब होता है ताबनाक, चमकीला, चमकने वाला, चमक दमक करने वाला। अज़हरा जो एकदम ताबनाक चीज होती है जिसकी रोशनी, एक तो होता है रोशन और एक होता है इंतहा दर्जे का रोशन और इंतहा दर्जे का चमकने वाला, ताबनाक और चमकीला। तो सूरत सूरह बकरा का नाम अज़हरा भी है, बल्कि सूरह बकरा और सूरह आले इमरान दोनों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़हरावैन कहा है। अल्लाह के नबी की सही मुस्लिम की रिवायत है, इक़रा उज़्ज़हरावैन अल-बकरा व आले इमरान, कि ज़हरावैन पढ़ो, दो चमकीली सूरतें पढ़ो, दो चमक दमक करने वाली सूरतें पढ़ो, दो ताबनाक सूरतें पढ़ो। कौन कौन सी सूरतें? अल-बकरा व आले इमरान, बकरा और आले इमरान। तो इस सूरत का नाम एक नाम ज़हरा भी है। चमकने का मतलब क्या होता है? रोशनी, यानी रोशन सूरतें अल्लाह ताला ने इनको फरमाए हैं। एक तो यह है कि ये हमारी जिंदगी को रोशन कर देती हैं। सूरह बकरा को क्यों कहा गया कि ये रोशन करने वाली सूरतें? क्योंकि क्योंकि बेअमली और बेदीनी और कुफ्र और बिदअतें ये और गुमराहियां, ये क्या है? अंधेरा है। और जब बंदा इन दोनों सूरतों को पढ़ता है तो इसकी जिंदगी से बदअकीदगी खत्म हो जाती है, कुफ्र खत्म हो जाता है, बिदअतें खत्म हो जाती हैं, जहालत का अंधेरा मिट जाता है और ये सूरत अपने इल्म से एक ईमान वाले बंदे की जिंदगी को रोशन कर देती है। क्योंकि ये बहुत बड़ी बड़ी सूरतें हैं ना, तो कुरान मजीद के बेशतर चीजें जो है, दीन की बेशतर चीजें इन दोनों सूरतों का मौजू है। तो जब एक बंदा इस सूरत को पढ़ता है तो कुफ्र एक अंधेरा है और ये सूरत कुफ्र के अंधेरे को छाट करके उसकी जिंदगी को ईमान की रोशनी से मुनव्वर कर देती है। जहालत एक अंधेरा है और ये सूरत क्या करती है? जहालत के अंधेरों को हटा करके इंसान की जिंदगी को इल्म से मुनव्वर कर देती है। बिदअतें, बेदीनी, बेअमली ये एक अंधेरे की चीजें हैं और जब ये सूरत बंदा पढ़ता है और इस पर अमल करता है तो अमल की रोशनी से उसकी जिंदगी मुनव्वर और ताबनाक हो जाती है। तो इस वजह से इनको ज़हरा कहा गया, क्योंकि जहालत जो है वो अंधेरा है और इल्म जो है वो रोशनी है। तो ये सूरतें अपनी रोशनी से जहालत के अंधेरे को, कुफ्र के अंधेरे को, बदएतिकादी के अंधेरे को मिटा करके इंसान की जिंदगी को, मोमिन की जिंदगी को मुनव्वर कर देती हैं, इसलिए इनको अज़हरा कहा गया। उलमा ने एक बात ये कही है, एक बात उलमा ने कही कि कयामत के दिन जो है ये सूरतें इंसान के इंसान को मुनव्वर कर देंगी। यानी कयामत के दिन अंधेरा होगा तो इंसान का जितना अमल होगा उसी हिसाब से उसको रोशनी मिलेगी। तो अल्लाह ताला के फजल एहसान से अभी इंशाअल्लाह ताला के हदीस भी आएगी कि ये सूरतें चमकेंगी और इंसान का जो कयामत के दिन जब वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुजूर में पेश होगा, कयामत के दिन जब उसकी बेइज्जत होगी और उसको मरने के बाद उठाया जाएगा तो ये रोशनी बनकर के उसके ऊपर साया फगन होगी। एक हदीस आगे इंशाअल्लाह ताला इसके बारे में आएगी। तो जो इसको पढ़ेगा, जो इसको अपना साथी बना लेगा, जो इसको दुनिया में अपने साथ रखेगा, कयामत के दिन ये सूरतें उसके लिए रोशनी का बाइस बन जाएंगी, उसके लिए जिंदगी में रोशनी फैला देंगी, कयामत के अंधेरे उसको छांट देंगी और वो रोशन हो जाएगा, उसका उसका रास्ता रोशन हो जाएगा, उसका मकाम कयामत के दिन रोशन हो जाएगा। तो क्योंकि ये कयामत की तारीकियों को, मैदान हश्र की तारीकियों को खत्म करने वाली है, मैदान हश्र के अंधेरों को खत्म करने वाली है, इसलिए इनको अज़हरा कहा गया है। तो उसमें से एक अज़हरावैन कहा गया और सूरह बकरा को उसके अंदर ज़हरावैन ये तस्निया है और उसकी वाहिद आती है अज़हरा। तो एक इसका नाम अज़हरा है, एक इसका नाम बाज़ उलमा ने जो है वो सैयद तो सुवरी कुरान भी जिक्र किया है कि कुरान की सूरतों की सरदार। असल में ये जो है हजरत अली से एक रिवायत भी इस बारे में मनकूल है कि अल्लाह के नबी ने ये नाम दिया है, पर अल्लाह के नबी सल्लम से तो ये नाम साबित नहीं है, अल्लाह के नबी से ये सैयद तो सुवरी कुरान साबित नहीं है। अलबत्ता बाज़ उलमा इसको या बाज़ सलफ में लोग जो है वो सैयद तो सुवरी कुरान भी इसको कहते रहे, तो अल्लाह के नबी की तरफ इस नाम को मनसूब करना तो दुरुस्त नहीं है। बगैर अल्लाह के नबी की तरफ मनसूब किए हुए हम ये कह दें कि इसके जो मशहूर नाम है उनमें से एक नाम जो अल्लाह के नबी के बाद, बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि बाज़ सूरतों के नाम अल्लाह के नबी के बाद दिए गए हैं, उलमा ने दे दिए हैं उसकी किसी खसूसियत को देखते हुए, तो इस तरह से अगर हम इसका नाम बह दें सैयद तो सुवरी कुरान, कुरान की सूरतों की सरदार, तो इसमें कोई हर्ज की बात तो नहीं है। अलबत्ता ये अल्लाह के नबी से नाम साबित नहीं है। इसी तरह से इसके नामों में से एक नाम है सनामुल कुरान। सनाम का मतलब होता है जो पीक होती है ना किसी चीज की हाइट, यानी जो कोहान होता है, जैसे
आप कहते हैं वो ऊंट का कोहान होता है ना, जो सबसे उसका ऊपर वाला हिस्सा होता है, जो हाई पीक होती है उसकी ऊपर की, तो हर चीज की एक हाइट होती है, एक सबसे आला हिस्सा होता है, तो उसको सनाम कहा जाता है। अल्लाह के ये नाम सनामुल कुरान, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। ये मुस्तदरक हाकिम की रिवायत है और शेख अल अल्बानी रहमतुल्लाह ने इस रिवायत को सही कहा है। फरमाते हैं इन लिकुल्ली शयइन सनामन व सनामुल कुरानी सूरतुल बकरा। हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर चीज का एक सनाम होता है, सबसे आला यानी सबसे ऊपर वाली चीज, तो हर चीज की एक हाइट होती है, सबसे आला हाइट होती है, और कुरान का जो सबसे आला हिस्सा है वो क्या है, वो सूरतुल बकरा है। हर चीज का एक चोटी होती है, यानी जैसे पहाड़ है तो पहाड़ की एक चोटी है, हर चीज की एक बुलंदी होती है, तो कुरान की जो बुलंदी है वो सूरतुल बकरा है। तो इस सूरतुल बकरा को खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सनामुल कुरान करार दिया है। ये मिलकातुल मफाती जो मिशकातुल मशाबी की मशहूर शरह है, उसकी मौलाना मुबारकपुरी रहमहुल्लाह की शरह है, उसमें वो कहते हैं कि सनामुल बईद या सनाम, ये जो सनामुल कुरान है ये सनामुल बईर से माखूज है, यानी ऊंट का जो कोहान होती है, जो सबसे उसकी ऊंची जगह होती है, यानी ऊंट के जिस्म में सबसे खूबसूरत उसका कोहान होता है और सबसे ऊपर भी उसका कोहान होता है, जो एकदम जिसके ऊपर जाकर के बैठते हैं लोग, तो वो ऊंट का जो कोहान होता है उसी से ये सनाम का लफ्ज निकला है। क्यों निकला है, क्यों अल्लाह ताला ने सूरतुल बकरा को सनाम क्यों करार दिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरतुल बकरा को सनामुल कुरान क्यों करार दिया? फरमाया इम्मा बितूलिहा, या तो ये कि ये बहुत तवील है सूरत, तो जैसे सनाम जो है वो सबसे ऊपर होता है, तो ये सूरत भी सबसे पहले सबसे ऊपर और सबसे लंबी सूरत है, तो उसकी तिवालत की वजह से, उसकी लंबाई की वजह से, व एहतवाईहा अला अहकामिन कसीरा, और क्योंकि ये बहुत सारे अहकाम पर मुश्तमिल है, यानी इस सूरत के अंदर बहुत ज्यादा अहकामात का जिक्र आया है, बहुत तवील सूरत है, इसलिए इसको सबसे ऊपर रख दिया गया, कि गोया की कुरान की सूरतों में हम एक उर्दू में एक लफ्ज बोल सकते हैं नुमाया सूरत, सबसे अलग सबसे ऊपर, क्योंकि ये सबसे ज्यादा आयतें इसके अंदर और सबसे ज्यादा अहकाम इसके अंदर, सबसे ज्यादा अखबार इसके अंदर, तो क्योंकि बहुत ज्यादा आयतें और अहकाम और ईमान और अकीदे की बातें हैं, इसलिए इसका इसके हैसियत गोया की सबसे ऊपर है, सबसे आला है। बल्कि हदीस के अंदर आगे आता भी है कि कयामत के दिन जब कुरान मजीद सिफारिश करने के लिए आएगा तो सूरह बकरा और सूरह आले इमरान सबसे आगे उसके अंदर होंगे। तो ये क्योंकि बहुत तवील सूरत है और इसमें बहुत कसरत से अहकाम का जिक्र किया गया है, इस वजह से इसको सनामुल कुरान कहा गया, कुरान का कोहान कि जो सबसे ऊंची चोटी होती है उस तरह से है। वले माफी ही मिन अल अमरी बिल जिहाद व बिही दिफअतुल कबीरा, या फिर ये कि इसके अंदर जिहाद का हुक्म दिया गया, तो जिहाद जो है वो भी इस्लाम की सरबुलंदी का जरिया है, तो क्योंकि इसके अंदर जिहाद का हुक्म आया है, सूरह बकरा के अंदर किताल का हुक्म आया है, इसलिए भी इसको सनामुल कुरान कहा गया है। तो बहरहाल सनामुल कुरान भी इसके नामों में से एक नाम है जो खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिए। कितना हो गया, पहला था अल बकरा, दूसरा था जहरा, तीसरा सैयदतो सूरिल कुरान, चौथा था सनामुल कुरान, और पांचवा फिस्तातुल कुरान। ये भी एक नाम जो है वो जिक्र किया जाता है, हालांकि इसकी निस्बत अल्लाह के नबी, फिस्तात का मतलब होता है शहर, या फिस्तात का मतलब होता है टेंट खेमा, तो इसका एक बहुत मशहूर नाम है फिस्तातुल कुरान। कई एक मुफस्सिरीन जो है उन्होंने इस सूरत का नाम फिस्तातुल कुरान जिक्र किया। इस बारे में एक हदीस मरवी है, लेकिन वो हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने उसको मौजू करा दिया है ज़ईफ अल जामे में। तो वो हदीस तो अल्लाह के नबी से साबित नहीं है, लेकिन यह है कि इसके मशहूर नामों में से एक नाम फिस्तातुल कुरान की, कुरान का खेमा, क्योंकि खेमा क्या होता है, उसमें सारे लोग जमा हो जाते हैं, या फिस्तात शहर को भी कहा जाता है, तो सारे लोग शहर के अंदर जमा हो जाते हैं, ऐसे ही गोया कि ये कुरान का शहर है और कुरान के सारे जो है मौजूआत और बहुत सारे मजामीन इसके अंदर जमा हो गए। इब्न कसीर रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि खालिद बिन मैदान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये मादान या मैदान जो भी नाम मुझको अच्छे से याद नहीं आ रहा है, कि मादान या मैदान जो भी हो, खालिद बिन मादान ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं और वो सूरह बकरा को फिस्तातुल कुरान कहा करते थे। इसी तरह से इसके दो और बहुत मशहूर नाम है, अलबिक्र और अलरवान, इसको भी उलमा ने जिक्र किया। ये बहुत ज्यादा मशहूर तो नहीं है, लेकिन सूरह बकरा में ये दोनों लफ्ज आया है, उस गाय की सिफत के बारे में आया है। बिक्र का मतलब होता है बिल्कुल नौजवान और अवान का मतलब होता है मुतवस्सित उम्र की, तो यो उस गाय की सिफत जिसको जबह किया गया था उसके बारे में आया है कि वो बिल्कुल एकदम से बाकिरा यानी जवान बिक्र नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल जवान नहीं होनी चाहिए और ना बूढ़ी होनी चाहिए, बल्कि मुतवस्सित उम्र की होनी चाहिए। तो बिक्र और आवान ये दोनों अल्फाज क्योंकि सूरह बकरा के अंदर आए हैं, तो बाज लोगों ने इसका अलबिक्र और अलआवान ये भी नाम जिक्र किया है। तो ये सात नाम है, इसके अलावा भी बहुत सारे नाम मुफस्सिरीन ने जिक्र किए हैं, फिलहाल मैं इन्हीं सात नामों पर इक्तफा करता हूँ।
सूरह बकरा की फजाइल क्या हैं। सूरह बकरा बहुत सारी फजीलतों की हामिल है। मैंने तकरीबन 20 फजीलतें इसकी यहाँ पर जिक्र की हैं, समझिए कि इख्तिसार के साथ, वरना अगर सारी इसकी फजीलतें जिक्र करने लग जाएं तो उसके लिए मुस्तकिल मेरे ख्याल से एक अलग दर्स की गुंजाइश पैदा हो जाएगी। तो कुछ कुछ जो अहम इस सूरतों की फजाइल, इस सूरत के जो अहम तरीन फजाइल है, वो इंशाल्लाह ताला मैं आप लोगों के सामने जिक्र करता हूँ। पहली जो फजीलत है वो तो मैंने नाम में आपको बताई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको चमकने वाली सूरत करार दिया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको चमकने वाली सूरत करार दिया। ये बहुत मशहूर हदीस है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, इसको पहले हम पढ़ लेते हैं, फिर इस सूरत के अंदर कई एक जो है फजाइल बयान कर दी गए, फिर हम एक एक करके वो फजीलतें देखेंगे। हजरत अबू उमामा बाहिली की ये रिवायत है, बहुत मशहूर रिवायत है, इसको रिवायत सही मुस्लिम में ये रिवायत मौजूद है। हजरत अबू उमामा बाहिली कहते हैं, समय तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, इक़्रअुल कुरान, कुरान को पढ़ो, कुरान पढ़ो। पढ़ने की बात जब कही जाती है तो कुरान पढ़ने में कुरान पढ़ना भी आ जाता है, कुरान की तिलावत करना भी आ जाता है, कुरान को समझना भी आ जाता है, उसके मानी में गौर करना भी आ जाता है, उसका तर्जुमा पढ़ना भी आ जाता है। इक़्रअु जब कहा जाता है कुरान मजीद को पढ़ो, तो पढ़ने से मुराद महज तिलावत करना नहीं होता है, तिलावत भी करना, उसको समझना भी, उसके तर्जुमे को समझना, उसके मानी में गौर करना, सारी चीजें आ जाती हैं। फरमाए इक़्रअुल कुरान, कुरान पढ़ो, पढ़ा करो, फइन्नहु याती यौमल क़ियामति शफीअन लिअस्हाबिहि, क्योंकि कुरान क्या होगा, क़यामत के दिन अपने दोस्तों के लिए सिफारिशी बन करके आएगा। अब देखिए, कुरान पढ़ने वालों को असहाब कहा गया। असहाब हम किसको कहते हैं, अल्लाह के नबी के फला सहाबी, सहाबी मतलब जो अल्लाह के नबी के साथ रहते थे। तो कुछ लोग वो होते हैं ना जो कुरान के साथी होते हैं, कुरान के कंपेनियन होते हैं, कुरान के सहाबी होते हैं, वो कुरान हमेशा अपने साथ रखते हैं, कुरान को पढ़ते रहते हैं, कुरान को समझते रहते हैं, कुरान के दुरूस की मजलिसों में शामिल होते रहते हैं, कुरान की तफसीर का मुताला करते रहते हैं। तो जैसे दो साथी होते हैं, वो हमेशा एक दूसरे के साथ की तलाश में रहते हैं, जब भी मौका मिलता है एक दूसरे से मिलते हैं, एक दूसरे के साथ वक्त गुजारते हैं। ऐसे ही अहले ईमान क्या है, उनको ही हुक्म दिया गया है कि वो कुरान को अपना साथी बना लें, कुरान को अपना कंपेनियन बना लें, वो मौका तलाश करें। जैसे हमारा कोई महबूब दोस्त होता है तो हम मौके की तलाश में रहते हैं कि कब मौका मिले और अपने दोस्त के साथ वक्त गुजारें। जैसे ही फुर्सत मिलती है दोस्तों की टोलियां जमा हो जाती, गुफ्तगू करने लगते हैं। ऐसे मोमिन बंदा ना, उसका ताल्लुक कुरान से वैसा होना चाहिए जैसे एक खालिस दिल के और मुखलिस दोस्त का अपने दूसरे दोस्त के साथ ताल्लुक होता है। तो कुरान को अपना दोस्त बना लो। जब कुरान को अपना दोस्त बना लोगे तो क्या होगा, कयामत के दिन वो तुम्हारी सिफारिश करने के लिए आएगा। कैसे सिफारिश करेगा, इंशाल्लाह ताला उसकी तफसील आगे आएगी। तो कुरान तुम्हारी सिफारिश करेगा अल्लाह ताला की हुजूर में। पहले आम तौर पे कुरान पढ़ने का हुक्म दिया, अब कुरान मजीद की दो सूरतों को उससे अलग कर दिया गया। फरमाया इकरउज़्ज़हरावैन, अब क्योंकि ये दोनों सूरतें जो है इनकी एक अलग ही फजीलत है, इनका एक अलग ही मकाम है, तो इनको फिर कुरान के उमूम में तो शामिल ही है, वो उसको अलग से भी जिक्र कर दिया गया कि खास तौर पर ज़हरावैन पढ़ो। ज़हरावैन दो ताबनाक सूरतें, दो रोशन सूरतें पढ़ो। कौन सी दो रोशन सूरतें, सूरतो अल बकरा। देखिए यहाँ पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरतुल बकरा नहीं फरमाया, अल बकरा फरमाया। तो मैंने शुरू में कहा था कि जरूरी नहीं कि आप हमेशा सूरतुल बकरा ही पूरा नाम लें, आप अल बकरा भी कह दें कहीं कॉन्टेक्स्ट में जहां पे वाजे हो जा रहा हो कि यहाँ पे सूरतुल बकरा की बात हो रही है, तो काफी है। फरमाया इकरउ ज़हरावैन अल बकरा व सूरत आल इमरान, ज़हरावैन पढ़ो, और ज़हरावैन यानी दो चमकने वाली सूरतें, और वो दो चमकीली सूरतें, चमकती हुई सूरतें कौन सी हैं, बकरा और आले इमरान। फइन्नहुमा तातियानी यौमल क़ियामती, क्योंकि ये क़यामत के दिन आएंगी, कअन्नहुमा ग़मामतानी और कअन्नहा ग़यायतानी, ऐसे आएंगी जैसे कि दो बादल हों, यानी क़यामत के दिन सख्त गर्मी का दिन होगा और कोई साया जो है वो लोगों के पास नहीं होगा सिवाय वो साये जिनका अल्लाह ताला इंतजाम कर दे। तो वो चीज जो साया बनकर के इंसानों को आएंगी और उनको मिलेंगी, उनमें से ये दो सूरतें भी हैं। गमा मतान, गमा गम, गम का मतलब होता है छा जाना ना, इसीलिए वो हदीस है जो रोजे वाली हदीस आपने पढ़ी होगी, उसमें चांद के बारे में फरमाया, फइन गुम्मा अलैकुम, कि चांद को जो है देख करके तुम रोजा इफ्तार करो, और जब अगर तुम्हारे ऊपर गुम्मा अलैकुम बदलियां छा जाए और चांद दिखाई ना दे तो क्या करो, इसकी गिनती मुकम्मल करो। तो गमा मतान उसी गुम्मा से बना है, यानी छा जाना, ऐसी बदलियां होंगी जो छा जाएंगी तुम्हारे ऊपर। अच्छा, ये जो आप देखिए, ये जो
ये कहा है सूरत जो है उसके अंदर, मैं इसलिए कहा कुरान मजीद समझने के लिए जो अरबों का एक तहजीबी पस मंजर है, जो उनका कल्चर है, उसको समझने की भी बहुत जरूरत होती है। अरब के लोग कहाँ के थे, नहीं जिन पर कुरान मजीद जिनके दरमियान में नाजिल हो रहा है वो कहाँ के लोग थे, वो सहरा के लोग थे, वो रेगिस्तानी इलाकों में रहने वाले लोग थे, और वो रेगिस्तानी इलाके सख्त गर्मी के इलाके होते थे, सख्त तरीन धूप होती थी, और उस धूप में सबसे बड़ी चाहत क्या होती है इंसान की, जब धूप की सख्ती होती है इंसान क्या चाहता है, उसको कोई साया मिल जाए। इसलिए आप देखेंगे साये की बड़ी खसूसी अहमियत होती है अरबों की जिंदगी के अंदर। तो ये सूरज जो है वो साया, यानी वो कयामत के दिन भी अरब, ये रेगिस्तान का साया क्या चीज है, जब सूरज जो है वो इंसान के करीब आ जाएगा और आसमान फट पड़ेगा और अजरामे समाविया बिखर जाएंगे, सख्त तरीन गर्मी का दिन होगा, उस वक्त का, उस वक्त की गर्मी का क्या हाल होगा, उस गर्मी में आप सोचिए वो कितने खुशनसीब लोग होंगे जिनको साया मैसर आ जाए। तो अरबों में ना साया जो है वो बहुत नोबल लोग जो होते थे, यानी जब कभी सफर करने के लिए जाते थे कहीं पे रेगिस्तान से गुजर रहे हैं, तो एक गरीब आदमी है वो बेचारा, उसके पास अपने चलने के लिए सवारी मौजूद हो यही बहुत बड़ी बात है, तो एक आंतूड़ घोड़ा उसके पास हो इसी से वो गुजारा कर लेता था। पर जो अमीर लोग होते थे, जो बहुत नोबल होते थे, जो बहुत पैसे वाले होते थे, सरदार लोग होते थे, वो अपनी सवारी तो रखते ही थे अलग से, पर एक सवारी साथ में रखते थे जिसमें अपना खेमा लाद करके रखते थे, और जब कहीं पर कयाम करते थे तो वो अपना खेमा अलग बनाते थे, उनके साये का अलग अपना इंतजाम रहता था, वो अपना साया साथ लेकर के चलते थे। तो वो साये वाले लोग ना उनका एक स्पेशल मर्तबा होता था कि भाई ये जो है पैसे वाला आदमी है, तो ये सिर्फ ये नहीं कि अपना अकेले चल रहा है, इसके पास जानवर भी ज्यादा है, तो ये इसका साये का इंतजाम भी है। तो वो कयामत का जो मंजर होगा ना, उसमें ये होगा कि लोग परेशान हैं और धूप से और गर्मी से बिलबिला रहे हैं, और उसमें सूरह बकरा पढ़ने वाले और सूरह आले इमरान पढ़ने वाले उनका स्टेटस ही अलग है। अरे भाई उनको तो जो है वो उनको जो है उनके सवाब ने साया करके रखा हुआ है उनके ऊपर, सूरह बकरा और सूरह आले इमरान ने उनके ऊपर साया करके रखा हुआ, एकदम स्पेशल स्टेटस उनका होगा। तो बाद मरतबा हम ऐसे ही हदीस पढ़ करके गुजर जाते हैं और उसके मानी की गहराई में हम नहीं जा पाते। आप सोचिए ना, कभी ऐसा आप देखिए हमारे यहाँ पर भी, हिंदुस्तान के अंदर भी आपने कभी देखा होगा कि जो बहुत स्पेशल लोग होते हैं, कभी वो अगर कहीं पर जाते हैं तो उनके पीछे उनका एक खादिम होता है, गर्मी में वो अपना छतरी लेकर के पीछे पीछे चल रहा होता है। पुराने जमाने में पैसे वाले जो लोग होते थे ना, तो अपने साथ एक खादिम रखते थे, और जैसे ही वो साहब जो है वो गाड़ी से निकलते थे तो इधर से उनका नौकर निकल के आएगा और फौरन एक काला सा लंबा छतरी जो है वो उसको खोल करके और साहब के पीछे पीछे चलता रहता था ताकि उनको गर्मी ना लगे। तो ये उनका स्पेशल स्टेटस होता था। तो अब ये सोचिए कि एकदम एक नेचुरल इंतजाम अल्लाह ताला किन लोगों के लिए कर देगा, वो लोग जो सूरह बकरा और सूरह आले इमरान को पढ़ते रहते हैं और उसको अपनी जिंदगी का एक हिस्सा बना लेते हैं, उनके सुबह शाम उनके साथ उठते बैठते हैं। तो अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि वो सूरह बकरा और सूरह आले इमरान उनके लिए साया फगन हो जाएंगे, साया बनकर के, बदलियां बनकर के आएंगे। आप सोचिए कि किसी आदमी के लिए कितनी बड़ी शर्फ और इज्जत की बात होगी कि लोग गर्मी में परेशान हैं, धूप में तकलीफ में मुबतला हैं, और इनको जनाब को एक नेचुरल जो है अल्लाह ताला ने इंतजाम कर दिया है कि इनके ऊपर बदली बन करके साया कर रहे हैं। तो गमामतान का मतलब होता है बदली, और कअन्नहुमा गयायतान, गयायतान का मतलब होता है कोई भी चीज साहिबान, यानी या तो वो इस तरह से होंगे जैसे बदलियां होती हैं, या फिर ये कि साए का इंतजाम अल्लाह ताला उनके जरिए से कर देगा। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशबीह बयान कर रहे हैं, हकीकत क्या है वो तो उस जमाने में सामने है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बता रहे हैं कि वो तशबीह कर रहे हैं कि वो कैसा होगा, या तो वो बदलियों की तरह होगा या फिर वो ऐसा होगा जैसे साया होता है खेमे के लिए या छतरी के जरिए से जैसे हम साया करते हैं। औ कअन्नहुमा फिरकानी मिन तैरिन सवाफिन, या फिर ये कि वो जैसे दो परिंदों की जमात हो और वो अपने पर फैलाए हुए हों, यानी जैसे परिंदे, आप सोचिए ये कितना स्पेशल एक तरह का नजारा होगा कि जैसे परिंदों की दो टुकड़ियां हों। फिरकान का मतलब होता है टुकड़ियां जमातें, मिन तई ऐसे फरका परस्ती हम बोलते हैं, मिन तईरिन परिंदों की टुकड़ियां, सवाफिन जिन्होंने अपने पर फैलाए हुए। तो आप सोचिए कि कोई आदमी अगर ऐसा हो कि वो जहां चल रहा है परिंदों की दो टुकड़ियां अपना पर फैलाए हुए उसको साया दे रही हैं, तो कितना स्पेशल उसका स्टेटस होगा। तो फरमाया कि वो जैसे परिंदों की दो टुकड़ियां हो, तो हा जानी अन असहाबिहिमा, और ये अपने जो असहाब हैं, फिर यहाँ पे असहाबिहिमा का जिक्र आया कि अपने साथियों, ये जिन्होंने दुनिया में इनको अपना दोस्त बनाया था, कयामत के दिन ये अपनी दोस्ती का क्यों अदा करेंगी कि उनकी तरफ से हुज्जत करेंगी। अभी उसका इंशाल्लाह ताला आगे मतलब आएगा कि हुज्जत करने का क्या मतलब होता है। तो तुहाद जानी अन असहाबिहिमा, ये अपने साथियों से के लिए हुज्जत करेंगी, उनका केस लड़ेंगी,
तो हाथ जान का मतलब होता है हुज्जत बोलते हैं। हम हुज्जत कब करते हैं? जब कोई झगड़ा होता है तो हम अपनी तरफ से दलीलें पेश करते हैं ना कि हमारी ये हुज्जत है, हमारी ये हुज्जत है कि इस पर हमारा हक है। तो ये सूरतें अल्लाह ताला के हुजूर में हुज्जत करेंगी कि इसको जन्नत में डालिए, इसको जहन्नम से बचाइए, इसने हमारा साथ दिया, ये हमारा दोस्त है तो इसको जहन्नम से बचाइए। वो कैसे करेंगी सूरतें, इंशाल्लाह आगे तफसील उसकी आ रही है। मैं पहले इस पूरी जो है उसको हदीस पढ़ देता हूँ, फिर उसके एक एक लफ्ज की तशरीह में जो सलफ ने कहा है वो आप लोगों के सामने रखता हूँ। तो पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की फजीलत बयान की, फिर कुरान की फजीलत से एक, क्योंकि सूरह बकरा और सूरह आले इमरान इनकी फजीलत एक अलग ही उनका मकाम है, तो इसको कहा जाता है कि जिक्रुल खास बादल आम। एक चीज होता है आम जिक्र कर दी जाती है, फिर उस आम से कुछ खास चीजों को जिक्र किया जाता है। जैसे आप वो मेरे ख्याल से मैंने इससे पहले भी आपको इसकी कुछ मिसालें सूरह फातिहा की उसमें बताई थी, इया का नाबुदु व इया का नस्तईन, बताया था आपको कि नाबुदु इस्तेआनत इबादत में शामिल है लेकिन इस्तेआनत बहुत अहम है, तो इबादत के बाद इस्तेआनत का अलग से जिक्र कर दिया गया। और कोई आपको मिसाल इसकी याद है? मैं ही बोले जा रहा हूँ आज आप लोगों को मौका मैं नहीं दे रहा हूँ आपको। ये जिक्रुल खास बादल आम, खास का जिक्र आम के बाद करना है। एक मिसाल तो मैंने आपको बताई कि इया का नाबुदू और इया का नस्तईन, इस्तेआनत का जिक्र इबादत के बाद किया गया है। मैंने पिछले दर्स सूरह फातिहा में इसकी मिसालें कुछ बताई थी, और आप में से किसी को याद है? नहीं, एक चीज आम जिक्र की गई, इकरा कुरान, कुरान पढ़ो, उसमें आ गया सूरह आले इमरान और सूरह बकरा भी आ गया, लेकिन सूरह आले इमरान सूरह बकरा क्योंकि अहम थे तो उनका अलग से भी जिक्र किया गया। तो और आप बताइए। हाँ हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह, फरिश्तों के साथ अलग जिब्राइल का जिक्र किया गया अलैहि सलाम, है ना। हजरत कहां पर किया गया, कौन सी सूरत में किया गया है? अल्लाह के बाद रब्बुल आलमीन का जिक्र, हाँ वो, लेकिन हाँ, हाफिजो अलसलावात व सलातिल वुस्ता, नमाजों की हिफाजत करो, खासतौर पे जो दरमियानी नमाज है यानी असर की नमाज का अलग से जिक्र किया गया, तो इसको कहते हैं जिक्रुल खास सूरह कदर में किया गया। तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वर्रूह, फरिश्ते नाजिल होते हैं और हजरत जिब्राइल नाजिल होते हैं, तो कुरान का जिक्र किया गया और कुरान के साथ अलग से, क्योंकि सूरह बकरा की खास अहमियत थी तो उसका अलग से अल्लाह ताला ने फरमाया कि इकराउ ज़हरावैन, सूरह बकरा और सूरह आले इमरान पढ़ो। फिर उसके बाद अब इन दोनों सूरतों में सूरतुल बकरा की अपनी एक अलग खसूसियत थी, तो फिर उसको और अलग से जिक्र किया गया। हालांकि वहां पे पहले कह दिया गया कि सूरह बकरा और सूरह आले इमरान पढ़ो, लेकिन इन दोनों सूरतों में भी सूरह बकरा का मर्तबा, सूरह बकरा का मकाम, सूरह बकरा की फजीलत सूरह आले इमरान से ज्यादा है, इसलिए उसको फिर अलग से जिक्र किया और अल्लाह ने फरमाया इक़रा सूरतुल बकरा, सूरतुल बकरा पढ़ो, फ इन्ना अख़ज़हा बरकह, सूरतुल बकरा पढ़ो क्योंकि सूरह बकरा को लेना बरकत है, सूरह बकरा को लेना बरकत है। क्या कैसे लेना है वो इंशाअल्लाह ताला आगे उसकी तफसील आएगी कि सूरह बकरा को लेना बरकत है। वतर कहा हसरा, और उसको छोड़ देना हसरत है, अफसोस है, जो उसको छोड़ देगा वो अफसोस करेगा। क्या मतलब होता है लेने का, क्या मतलब होता है छोड़ने का, क्या मतलब होता है बरकत का, क्या मतलब होता है हसरत का, इंशाअल्लाह ताला उसकी तफसील आगे आ रही है। वला तस्ततीउहल बतला, और बातिल इसकी ताकत नहीं रखता, बातिल इसकी ताकत नहीं रखता, अहले बातिल इसकी ताकत नहीं रखते। इसके एक माना इसका बयान किया गया कि बताला से मुराद सहारा है, कि बताला से मुराद जादूगर है, कि जादूगर इसकी ताकत नहीं रखते। क्या ताकत नहीं रखते उसका जिक्र इंशाअल्लाह ताला आगे आ रहा है। तो ये सूरतुल बकरा की फजीलत बयान की गई, उसमें से पहली फजीलत ये थी क्या कि ये चमकने वाली सूरत है, ये इंसान की, और ज़हरावैन का माना मैंने बताया था कि ज़हरावैन का मतलब ये कि इंसान की जिंदगी को मुनव्वर कर देती हैं, और ज़हरावैन का मतलब ये कि उसकी आखिरत को मुनव्वर कर देंगे। ये इकमालुल मौलिम सह मुस्लिम की शरह है, उसमें जो शारह फरमाते हैं अज़हरावैन, इनको ज़हरावैन क्यों कहा गया, ज़हरावैन का मतलब होता है मुनीरतान, मुनव्वर सूरतें, रोशन सूरतें, इम्माली हिदायती हिमा कारी हिमा, रोशनी क्यों कही गई, क्योंकि ये अपने पढ़ने वाले के लिए हिदायत का सबब बनती है। तो हिदायत रोशनी को कहते हैं ना, जहालत जो है वो गुमराही जो है वो अंधेरा है, और हिदायत कहते हैं रोशनी को, तो क्योंकि जब आपको कहीं जाना होता है तो आपको अंधेरे में रोशनी की जरूरत पड़ती है, तो ये सूरत जो है वो आपको रोशनी दिखाती है कि सिराते मुस्तकीम का रास्ता कौन सा है, बल्कि इसकी शुरुआत ही हिदायत से होती है। तो क्योंकि ये अपने कारी को हिदायत करती है, कारी की रहनुमाई करती है, इसलिए इसको रोशन सूरत कहा गया। या फिर ये कि कयामत के दिन ये नूर का बाइस बनेगी, जो मैंने कहा कि ये मुनव्वर करेगी इंसान के अंधेरे को, हश्र के दिन दूर करेगी, इसलिए इसको ज़हरावैन कहा गया। फतुल मुनीम एक सही मुस्लिम की शरह है,
उसके इशारे कहते हैं मुसन्निफ की इनके नूर की वजह से या इनके अजीम अजर की वजह से इनको रोशन सूरत कहा गया है। या बाज़ उल्मा जो है वो तहसीर ये अलजामी सगीर की शरह है उसके जो मुसन्निफ है वो ये कहते हैं कि इनको इसलिए ज़हरावैन कहा गया क्योंकि इसके अंदर कसरत से शरीयत के अहकाम बयान हुए हैं और शरीयत के अहकाम क्या है, नूर है, तो अहकाम शरीयत का नूर इसमें कसरत से मौजूद है। इसी तरह अल्लाह ताला के नाम इसके अंदर बहुत ज्यादा आए हैं तो अल्लाह ताला का नाम भी जो है वो नूर है। या ये कि ये कारी को हिदायत का रास्ता दिखाती है, सही रास्ते की तरफ रहनुमाई करती है, इसलिए इसको रोशन सूरत कहा गया है। तो पहली सूरत, पहला फजीलत तो यही है कि ये रोशन सूरत है। दूसरा कि ये कयामत के दिन साया बनकर के आएंगी। हाँ, कयामत के दिन ये सूरतें जो मैंने अभी तफसील आपको बताई कि ये साया बनकर के इंसान के ऊपर साया फगन हो जाएंगी, उसको कयामत के दिन की गर्मी से भी बचाएंगी और अंधेरे के बजाय बाज़ हदीसों के अंदर आता है कि वो जो बादल होगा उसके उसमें चमक होगी, शरकुन का लफ्ज एक बाज़ रिवायतों में आता है कि वो रोशनी भी फराहम करेंगी वो। तो ये एक सवाल ये पैदा होता है कि सूरतें कैसे साया बन जाएंगी या सूरतें जो है वो कैसे साया फगन, बादल कैसे बन जाएंगे। कुरान मजीद तो अल्लाह का कलाम है और अल्लाह का कलाम तो गैर मखलूक है, अल्लाह का कलाम मखलूक नहीं है, तो अल्लाह ताला का कलाम कैसे साया बन जाएगा। अगर कोई बोले कि अल्लाह का कलाम साया बन जाएगा तो इसका मतलब कि गोया कि वो अल्लाह के कलाम को मखलूक बोल रहा है, तो अल्लाह का कलाम तो मखलूक नहीं है, अल्लाह का कलाम गैर मखलूक है, तो सूरत कैसे साया बन सकती है। इसका जवाब उलमा ने दिया कि यहाँ पे सूरतें फी नफसी ही जो अल्लाह की सिफत है, सिफत कलाम, वो साया नहीं बनेगी। अल्लाह ताला का जो कलाम की सिफत है, जो अल्लाह ताला की क्वालिटी है, अल्लाह ताला की एक एट्रीब्यूट है अल्लाह ताला का कलाम, वो साया नहीं बनेगा, वो तो गैर मखलूक है। तो साया क्या बनेगा, उसका सवाब, यानी जो आपने सूरतुल बकरा पढ़ी है वो सवाब आपका जो है वो साया बन जाएगा। इमाम तिर्मिजी रहमहुल्लाह फरमाते हैं वमा हाज़ल हदीस इंद अहलिल इल्म अन्नहु यजी व सवाब क़ारियतिहि, कि इस हदीस का माना अहले इल्म के नजदीक यह है कि उस सवाब क़िराअतिहि, कि इसकी क़िरात का, इसको पढ़ने का जो सवाब है वो साया बन करके आए। अब जितना बड़ा आपका सा जितना ज्यादा आप पढ़ेंगे उतना ज्यादा उसका सवाब ज्यादा होगा और वो सवाब साया बनेगा। ये सूरत खुद साया नहीं बनेगी क्योंकि सूरत तो अल्लाह का कलाम है और अल्लाह का कलाम गैर मखलूक है, वो साया नहीं बन सकता है, साया क्या बनेगा, सवाब क़िराअतिहि, इसकी जो क़िरात है वो साया बनेगी। इसको बहुत सारे उल्मा ने फिर इसको जिक्र किया है, इमाम इब्ने तैमिया ने भी यही बात कही है, इमाम अहमद इब्ने हंबल से भी ये बात मनकूल है और कई उल्मा ने ये बात कही है कि किसी के जहन में नहीं आना चाहिए कि कुरान खुद साया बन जाएगा, क्योंकि कुरान साया नहीं बनेगा, जो कुरान पढ़ने का सवाब है वो साया बन करके बंदे की सिफारिश भी करेगा और वही सवाब जो है वो साया बन करके उसकी हिफाजत भी करेगा हश्र की हौलनाकियों से, हश्र मैदान हश्र की गर्मी से और मैदान हश्र के अंधेरे में रोशनी जो चीज़ फराहम करेगी वो सवाब होगी, ना ये कि खुद अल्लाह ताला का कलाम। इसकी तफसील तो हम देख चुके साया बनने का क्या मुराद है। इसी तरह से इसकी फजीलत में एक बात ये भी आती है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल कि शैतान ऐसे घर से भाग जाता है जिसमें सूरह बकरा पढ़ी जाए, इन्ना शैतान यनफुरु मिनल बैत अल्लज़ी यक़रा फीहिल बकरा। ऊपर मैंने एक गालिबन एक हदीस इसकी इसका हवाला दे दिया था आप लोगों को कि सूरह जो हमने पहली सूरतुल बकरा के नाम में हमने देखा था कि सूरतुल बकरा इन्नल बैत अल्लज़ी युक़रा फीही तुक़रा फीही सूरतुल बकरा ला यदखुलहु शैतान, जो हमने सूरतुल बकरा का नाम देखा था उसमें मुस्लिम की वो रिवायत मैंने आप लोगों के सामने जिक्र कर दी थी कि जिस सूरत के जिस घर के अंदर सूरतुल बकरा पढ़ा जाए उसमें शैतान दाखिल नहीं होता और शैतान जो है वो भाग जाता है। आज के दौर में आप सोचिए शैतान हमारे घरों में मुख्तलिफ सूरतों में जो है अपनी जगह बना चुका है और शैतान जो है वो बिल्कुल तसल्लुत हमारे घरों के बेशतर घरों में शैतान का तसल्लुत है। मौसीकी चल रही है, फिल्में चल रही हैं, बेहयाइयां हो रही हैं, तो शैतान जो है वो बिल्कुल घर के ऊपर आपके कब्जा जमा चुका है। तो आज के दौर में कितना जरूरी है कि हम घरों में सूरतुल बकरा पढ़ें और घर में जब सूरतुल बकरा पढ़ी जाती है तो ये सूरतुल बकरा और शैतान घर में एक साथ जमा नहीं हो सकते। शैतान का मतलब सिर्फ हमारे यहाँ जब शैतान की बात होती है ना तो लोगों के जहन में आता है शैतान मतलब ये कि अगर किसी को आसेब हो रहा है और जो है वो जिन्नात हाजिर हो रहे हैं तो यही मतलब शैतान है। शैतान का सिर्फ काम ये, आसेब के मामला तो बहुत कम होते हैं, शैतान मुख्तलिफ सूरतों में आपको नुकसान पहुंचाता है। बहुत सारे घरों में एक निगेटिव किस्म की हमेशा माहौल बना रहता है ना, जिसको हमारे बाद लोग निगेटिव एनर्जी बोलते हैं कि हमेशा झगड़ा हो रहा है, मियाँ बीवी लड़ती रहते हैं, सुबह शाम खाली लड़ रहे हैं, जिंदगी में खुशी नहीं रह गई है और एकदम गुनाहों की वजह से घर बिल्कुल बोझल हो गया है, कब्रिस्तान की तरह बन गया है।
तो ये भी शैतान की वजह से होता है, शैतान घरों में पनाह ले लेता है और आप उसको भगाने के लिए, यानी आप सोचिए कोई आपका पड़ोसी आदमी अगर आपके घर में आकर के बैठ जाए तो आप व्यवहार नहीं करेंगे कि पड़ोसी आकर के घर पे आपके कब्जा कर ले, और आप सारी अपनी ताकत लगा देंगे कि इससे घर को खाली कराना है। लेकिन कितने सारे घरों में हमारी बदेतकादियों की वजह से, बिदआत की वजह से, बेअमली की वजह से, नमाज से दूरी की वजह से, अजकार नहीं पढ़ने की वजह से शैतान बिल्कुल कब्जा जमा करके बैठ गए। और शैतान आपके घर में रह करके आपके साथ कोई अच्छाई तो करेगा नहीं, वो तो हमेशा आपको जहन्नम की तरफ ढकेलने की कोशिश करेगा। खासतौर पर जिन घरों में मियाँ बीवी के झगड़े होते हैं ना, तो शैतान का तो सबसे पसंदीदा और महबूब काम ये है कि मियाँ बीवी को लड़ाओ और उनसे झगड़ा कराओ। फिर ये कि आसेब वगैरह भी कितने मामला हमारे यहाँ पर होते रहते हैं, उसमें से बहुत सारे जेन्युइन मामला भी होते हैं। तो ये सारे मामला जो हैं, अगर शैतान घर के अंदर रहेगा तो बहुत नुकसान पहुंचाएगा आपको, क्योंकि दुनिया में कोई इंसान आपका इतना बड़ा दुश्मन नहीं हो सकता जितना बड़ा दुश्मन शैतान है। इनमें शैतान अलुकम अदुवन, शैतान तुम्हारा दुश्मन है, घर में रह करके तुम्हारे साथ कोई अच्छा काम नहीं करेगा वो। और हमने तो शैतान को घरों में लाने के बहुत सारे असबाब फराहम किए हुए हैं, मौसीकी है, टेलीविजन है और बहुत सारी खुराफात है। तो शैतान को घरों से भगाना है, और ऐसा घर जिसमें सूरह बकरा पढ़ी जाती है शैतान वहां पर टिक नहीं पाता। तो सूरतुल बकरा खास तौर पे पढ़ने का एहतमाम घरों के अंदर करना चाहिए, ये उस सूरत की खसूसी फजीलत है। अब सवाल ये पैदा होता है, अल्लाह ने कहा कि सूरह बकरा पढ़ी जाए तो शैतान नहीं आता, तो सूरह बकरा कितनी पढ़ी जाए तो शैतान नहीं आएगा, क्या उसकी कोई मकदार हदीस के अंदर आई है? और जो लजना दायमा जो फतवा कमेटी है सऊदी अरब की, उनके उलमा से सवाल किया गया कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया है ऐसा घर जिसमें सूरह बकरा पढ़ी जाए उसमें शैतान दाखिल नहीं होता, या अगर शैतान दाखिल हो चुका है तो वो भाग जाता है, तो सूरह बकरा से पढ़ने से क्या मुराद है? क्या एक मरतबा सूरह बकरा पढ़ ली जाए तो शैतान भाग जाएगा, या फिर हर साल पढ़ना चाहिए या हर रात में पढ़ना चाहिए, और कितना पढ़ने से भाग जाएगा? और तो उसका जवाब जो है वहां के जो सऊदी की फतवा कमेटी है उन्होंने बताया, लैसा लिक़िराअति सूरतिल बकरा हद्दुन मुअय्यन, सूरह बकरा पढ़ने की कोई मुतय्यन हद नहीं है कि इतना पढ़ना है। इन्नमा यदुल्लुल हदीस अला शरईयति इमारतिल बुयूत बिस्सलात व क़िराअतिल कुरान, हदीस से सिर्फ इतना पता चलता है कि घरों को अगर हम नमाजों से और कुरान की किराज से और इसी तरह से जो है सूरतुल बकरा से मुनव्वर करके रखें, इमारा का मतलब होता है आबाद करके रखें, अगर हम कुरान से आबाद करके रखें, नमाज से आबाद करके रखें और सूरतुल बकरा से घरों को आबाद करके रखें तो शैतान ऐसे घरों से भाग जाता है। लेकिन इसकी कोई तहदीद नहीं आई है, इसका ये मतलब है कि जितना ज्यादा हो सके पढ़ते रहना चाहिए, जितना ज्यादा हो सके पढ़ते रहना चाहिए, कोई तहदीद नहीं आई है कि इतना पढ़ोगे तो शैतान भाग जाएगा। बस ये एक मामूल बनाना चाहिए कि वक्तन फवक्तन आप सूरतुल बकरा पढ़ते रहें, बल्कि रोजाना सूरतुल बकरा का कुछ ना कुछ हिस्सा पढ़ें। खास तौर पे सूरतुल बकरा की जो आखिरी आयात हैं उनके बारे में खुसूसी फजीलत आई है, इंशाल्लाह ताला उसका आगे जिक्र आएगा। इसी तरह आयतुल कुर्सी है, उससे भी शैतान भागता है, तो उनको खास तौर पर रोजाना पढ़ने का मामूल बनाना चाहिए। और वैसे भी सूरतुल बकरा घर के अंदर पढ़ते रहनी चाहिए, उसके लिए कोई मुतय्यन नहीं आया, बाज़ लोग कहते हैं 40 दिन पढ़ना है, बाज़ लोग कहते हैं एक बार खत्म करना, ऐसा नहीं है, मुस्तकिल सूरतुल बकरा पढ़ना चाहिए, खुद पढ़ना चाहिए। बहुत सारे लोग जो है वो ठीक है, हो सकता है अल्लाह रब्बुल आलमीन आप अगर कैसेट लगा दें या कोई आप जो है मोबाइल पर लगा करके छोड़ दें तो कुरान मजीद सुनने की फजीलत है, तो हो सकता है कि सूरतुल बकरा की वो फजीलत हासिल हो जाए, लेकिन हदीस के अंदर कहा गया तुकरा पढ़ा जाए, और पढ़ना यही है कि इंसान को ही पढ़े। तो जैसे अजान होती है तो आप टेप लगा करके अजान नहीं दे सकते ना, अजान देने वाला अजान देगा बाकायदा और आप जो है उसका जवाब देंगे, तो तुकरा कहा गया पढ़ा जाए, और पढ़ना असल यही है कि आप खुद पढ़ें, पढ़ने वाले पढ़ें। बहुत सारे लोग जो है इतने परेशानियां भी होती हैं तो खुद सूरतुल बकरा नहीं पढ़ेंगे बल्कि बस वो मोबाइल पे लगा करके छोड़ देंगे। तो भाई खुद पढ़िए सूरतुल बकरा, खासतौर पर जो उसकी फजीलत वाली आयतें हैं आयतुल कुर्सी और आखिर की दो आयतें, उनको खुद पढ़ने का एहतमाम करना चाहिए। चौथी फजीलत सूरतुल बकरा की यह है कि कुरान कयामत के दिन ये सिफारिश करेंगे, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ सिफारिश करेंगे। ये पीछे हदीस गुजर चुकी है कि ये दोनों सूरतें क्या करेंगी, अन अस्हाबिहिमा, अपने साथियों की सिफारिश अल्लाह ताला के यहाँ करेंगी। तो सिफारिश के दो मतलब उलमा ने बयान फरमाए हैं, ये जामे सगीर की शरह है, उसके शारे कहते हैं कि पहला ये कि अल्लाह ताला के सिफारिश करेंगी, अब ये सूरतें सिफारिश करेंगे यानी इनका सवाब सिफारिश करेगा कि ये आदमी इसने सूरह बकरा और सूरह आले इमरान को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाया और सुबह शाम सूरह बकरा पढ़ता था, सूरह आले इमरान पढ़ता था, तो अल्लाह ताला इसकी बख्शिश कर दे, इसको जहन्नम से आजाद कर दे, ये सिफारिश करेंगे अल्लाह ताला के हुजूर में दोनों सूरतें। और दूसरी बात ये कही गई है कि जब इंसान की जबान बंद कर दी जाएगी और उससे सवाल जवाब होगा तो इसकी तरफ से वो जवाब देंगे, उसका केस लड़ेंगे अल्लाह ताला के यहाँ पे जाकर के। तो ये कितनी बड़ी बात होगी कि ये सूरतें जो है इनका सवाब हमारे लिए
अजर का बाइस बनेगा, और हमारी तरफ से यानी आपको वकील करना है अगर, तो कयामत के दिन के लिए बेहतरीन वकील कौन है? ये दोनों सूरतें हैं, ये आपकी वकालत करेंगी और आपको अल्लाह ताला के अजाब से बचाने की, जहन्नम से बचाने की मेहनत और जद्दोजहद करेंगी। ये इमाम तैमिया का एक कॉल है, मुझको ऊपर जिक्र करना चाहिए था, मैंने यहाँ नीचे जिक्र किया है कि ये जो कहा गया है कि तजी उल बकरा वाल इमरान भी मजी सवाबी हाँ, कि सूरह बकरा और सारे आले इमरान आएंगी, इसका मतलब कि उनका सवाब आएगा, वह सवाब हुआ, वह सवाब हुआ मखलूकों, और इसका जो सवाब है वो मखलूक है, सूरह बकरा पढ़ने का, सूरह आले इमरान पढ़ने का जो सवाब है वो मखलूक है, वो गैर मखलूक नहीं है। और ये बात कई एक लोगों ने बयान की है कि सूरह बकरा और सूरह आले इमरान आने का मतलब ये है कि इनका सवाब आएगा, सवाब हुमा, इनका सवाब आएगा, ना कि सूरत खुद आएंगी। पांचवी चीज अल्लाह के नबी सल्लम ने जो सूरह बकरा के बारे में खास तौर पे फरमाया वो क्या है? इसके लेने में बरकत है, इसके लेने में बरकत है। इसके लेने में बरकत का मतलब क्या होता है? लेने का मतलब है अल मुआवज़िबत अला तिलावतिहा वल अमल बिहा वल मुसाबिरत अला मा तस्तदई इलैही मिन मुसाबिरत नुफूस व मुखालिफत हवा वल्लाहु आलम। लेने का मतलब सिर्फ पढ़ना नहीं होता है, लेने का मतलब उसकी तिलावत पर मुआवज़िबत बरतना, हमेशा उसको पढ़ते रहना, फिर उस पर अमल भी करना, फिर जब वो उसके मुतालबात आते हैं सूरह बकरा आपसे, ये मुतालबा कर रही है, इस चीज का हुक्म दे रही है, इस चीज से रोक रही है, तो उसके मुतालबात पर अमल करते हुए नफ्स से आपको लड़ना पड़ेगा, तो नफ्स से लड़ना और अपनी ख्वाहिशात की मुखालिफत करके इस सूरत के तकाजों को पूरा करना, ये उसका लेना है। तो जो कहा जो सूरह बकरा को ले लेंगे तो इसका ये मतलब नहीं कि सिर्फ पढ़ लिया तो काफी है, बल्कि शारहीन ने बयान किया कि लेने का मतलब उसको तिलावत भी करें, सबसे अहम तरीन तिलावत ही है, और उसके ऊपर अमल भी करें, उसको समझे भी, और जो उसके तकाजे हैं उन तकाजों को भी पूरा करें, जो हुक्म दिया गया है उन पर अमल करें, जिन चीजों से रोका गया है उनसे रोके। तो अगर ऐसा करेंगे हम तो क्या होगा? फइन अखज़हा बरका, इसके बरका, इनका जो लेना है वो बरकत का बाइस है। बरकत का मतलब ज्यादती, बरकत का मतलब नफा। तो हम इस जमाने में अल्लाह ताला की तरफ से बरकत के कितने मोहताज हैं? बरकत आम कह दिया गया बरकत, तो ईमान की बरकत, इल्म की बरकत, अमल की बरकत, दावत की बरकत, दुनिया की मनफातों की बरकत, बीवी में बरकत, बच्चों में बरकत, खाने में बरकत, माल में बरकत, आम है बरकत। तो आप अगर इस सूरत को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लेंगे, इस पर अमल करेंगे, इसकी तिलावत करेंगे, इस पर मुआज़बत बरतेंगे, हमेशा इसको दिल से लगा करके रखेंगे, तो ये आपकी जिंदगी को बरकतों से भर देगी। आपकी ईमान और अमल में भी बरकत होगी, आपकी दीनों दुनिया के अंदर भी बरकत होगी। अल्लाह के नबी सल्लम ने वादा किया है और अल्लाह के नबी सल्लम सादिक मस्दूक है, आपका वादा झूठा नहीं हो सकता। इसके छोड़ देने में हसरत है, पीछे जो हदीस गुजरी उसमें ये बात आई कि इसके छोड़ देने में हसरत है, यानी इसका छोड़ देने वाला अफसोस करेगा, और जाहिरी हदीस से माना भी समझ में आता है, और शारहीन ने भी ये बात कही कि कयामत के दिन अफसोस करेगा। अगर जो इस सूरत को नहीं पढ़ता है, इसको अपनी जिंदगी के मामूल में नहीं शामिल करता है, वो कयामत के दिन अफसोस करेगा। और समझ में भी आ रहा है ना, यानी जब कयामत के दिन उठेगा और सख्त तरीन गर्मी होगी और उसके पास साया नहीं होगा, और फिर वो कुछ लोगों को देखेगा कि जिन्होंने सूरह बकरा और सूरह आले इमरान पढ़ी थी और अपनी जिंदगी में उसको मामूल बनाया था, वो ये देखेगा कि उनका अलग से एक साया है और उस सूरह बकरा सूरह आले इमरान उनके ऊपर साया किए हुए हैं और इनको स्पेशल स्टेटस हासिल है, तो आदमी अफसोस करेगा कि काश मैंने भी सूरह बकरा को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाया होता। भाई इतनी फजीलत है तो क्या हम दिन भर में 10-15 मिनट भी नहीं निकाल सकते सूरह बकरा के लिए? भाई किसी एक नमाज में, जैसे माशाल्लाह बहुत सारे हमारे दोस्त होते हैं, अहबाब होते हैं, मुसलमान हमारे भाई बहनें ऐसी होती हैं जो सुबह शाम के अज़कार को अपनी जिंदगी का मामूल बना करके रखते हैं, और अगर नहीं बनाते तो बनाना चाहिए। ये हिंदुस्तान में खासतौर पर मुसलमानों की यहाँ बहुत कमी है कि हम अज़कार की तरफ तवज्जो नहीं देते। बहुत सारी खराबियां जिंदगी के अंदर, बहुत सारी खराबियां हमारे किरदार के अंदर इसीलिए होती है क्योंकि हम अज़कार को अपनी जिंदगी का मामूल नहीं बनाते। अज़कार सबसे बड़ी सेफ्टी है, सबसे बड़ी हिफाजत है, सबसे बड़ा किला है जिसमें जाकर के हम महफूज हो सकते हैं सुबह शाम के अज़कार। तो अगर आप सुबह शाम के अज़कार पढ़ते तो उसमें आप 5 मिनट 10 मिनट, बहुत ज्यादा नहीं तो 10 मिनट ही सही, सूरह बकरा की तिलावत को अपना मामूल बनाइए कि आप सूरह बकरा पढ़ेंगे, खास तौर पे आयतुल कुर्सी और खास तौर पे जो आखिर की दो आयतें हैं उनको अपनी जिंदगी का मामूल बनाइए, और वैसे ही सूरतुल बकरा आप पढ़ें, घर में मामूल बनाएं, बच्चों को उसकी तालीम दें, सूरह बकरा हिफ्ज कर लें। भाई बहुत कोई मुश्किल चीज नहीं है सूरतुल बकरा को हिफ्ज करना, खुद हिफ्ज कर लें, बच्चे आपके छोटे हैं उनसे हिफ्ज कराएं सूरतुल बकरा, और खासतौर पर सूरतुल बकरा तो हम इतना ज्यादा पढ़ते रहते हैं, सुनते रहते हैं, तो बहुत सारी आयतें तो सुन सुन करके याद हो गई होंगी आप लोगों को। तो अगर आप तहिया कर लें आज की इस मजलिस में कि इंशाअल्लाह ताला
आप लोगों को सूरतुल बकरा हिफ्ज करना है तो कोई मुश्किल काम नहीं है, अलग अलग तरीके हिफ्ज करने के होते हैं, कुछ लोगों को पढ़ करके याद होता है, कुछ लोगों को सुन करके याद होता है। तो मुस्तकिल आप घर में अगर सुनते ही रहें सूरतुल बकरा किसी अच्छे कारी की आवाज में मुसलसल सुनते रहें, तो इंशाअल्लाह ताला सुन करके भी आप आसानी से सूरतुल बकरा याद कर सकते हैं। तो जिन लोगों ने सूरतुल बकरा को अपनी जिंदगी का मामूल नहीं बनाया है, उसको छोड़ दिया है, उससे कोई ताल्लुक नहीं रखा है, वो अफसोस करेंगे। और अफसोस का मौका कब होता है? जब नतीजा निकलता है तो अफसोस होता है। और नतीजा कब निकलेगा? नतीजा आखिरत के दिन निकलेगा। तो आखिरत में जब नतीजा निकलेगा तो बहुत सारे लोग जब सूरतुल बकरा के असहाब को देखेंगे, सूरतुल बकरा को जिन लोगों ने अपना दोस्त बना लिया था उनको जब देखेंगे तो अफसोस करेंगे कि काश हमने भी ये काम किया होता तो आज ये फजीलतें, ये मकाम, ये मर्तबा, ये स्टेटस हमको भी हासिल हो सकता। खुसूसी तौर पर अल्लाह के नबी सल्लम ने घरों में सूरतुल बकरा पढ़ने की तलकीन की है, और वो हदीस अल्लाह के नबी सल्लम की बहुत मशहूर है जो मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ कि ला तजअलू बुयूतकुम मकाबिर इन शैताना यनफिरु मिनल बैत अल्लज़ी तुक़रा फीही सूरतुल बकरा, कि अपने घरों को कब्रस्तान मत बनाओ। यानी घरों में जब अल्लाह का जिक्र नहीं होता, घरों में जब नमाजें नहीं होती, घरों में जब तिलावत नहीं होती है, तो वो घर कब्रस्तान की तरह हो जाते हैं और उस घर में रहने वाले मुर्दा होते हैं। उनके अंदर जिंदगी की रमक नहीं होती, उनके अंदर जिंदगी की कशिश वाकई नहीं रह जाती, वो मुर्दा लोगों की तरह, मुर्दा आदमी, उसके अंदर कोई हयात नहीं, कोई खैर नहीं, कोई भलाई नहीं है। ऐसे ये आदमी जो अल्लाह का जिक्र भी नहीं कर रहा, नमाजें भी नहीं पढ़ता, तिलावत भी नहीं करता, मुर्दा आदमी की तरह है। मुर्दा आदमी कोई फायदा है? मुर्दा लोगों को आप अपने घर में रखते हैं? आपका चहेता से चहेता आदमी अगर वो मर जाए तो क्या करते हैं आप? कोशिश करते हैं कि जल्दी जल्दी से जल्दी इसको कब्रस्तान में पहुंचा दिया जाए। अब ये अपने घर में रहने के लायक नहीं रह गया, ये अगर घर के अंदर रहेगा तो बदबू फैलेगी, इसका जिस्म सड़ेगा। तो वो घर जिनके अंदर कुरान की तिलावत नहीं होती, वो घर जिनके अंदर सूरतुल बकरा नहीं पढ़ी जाती, सूरह आले इमरान नहीं पढ़ी जाती, कुरान नहीं पढ़ा जाता, तिलावत नहीं होती कुरान की, जिक्र नहीं होता है अल्लाह का, और नमाजें नहीं पढ़ी जाती, क्योंकि बाज़ रिवायतों में नमाज की भी अल्फाज है कि अपने घर को मकबरा मत बनाओ, कब्रस्तान मत बनाओ, नमाजें पढ़ा करो। तो जहां अल्लाह का जिक्र नहीं होता, नमाजें नहीं होती, तिलावत नहीं होती, अलग अलग फॉर्मेट है अल्लाह के जिक्र के, उसूलन जहां पे अल्लाह का जिक्र नहीं होता, उस घर के लोग मुर्दा लोगों की तरह, जैसे मुर्दा आदमी में कोई खैर नहीं होता, ऐसे इनके अंदर भी कोई खैर नहीं होता। जैसे कब्रस्तान में एक वहशत होती है, एक खौफ होता है, एक डर होता है, वैसे ये घर वहशत का अड्डा बन जाते हैं। तो अल्लाह ने फरमाया अपने घरों को कब्रस्तान मत बनाओ। कितने हमारे घर कब्रस्तान है? अल्लाह का जिक्र जिंदगी बख्शता है, अल्लाह का जिक्र दिलों को रोशन करता है, अल्लाह का जिक्र दिलों को सुकून पहुंचाता है। अल्लाह बिज़िक्रिल्लाह तत्मईन्नुल क़ुलूब, जान लो कि अल्लाह के जिक्र से दिलों को इत्मीनान मिलता है। तो जो घर अल्लाह का जिक्र जहां पे नहीं होता, उनके दिल मुर्दा होते हैं, उनकी उनका जिस्म मुर्दा होता है, उनकी जिंदगी में कोई जिंदगी की रोशनी ही उनके जिंदगी के अंदर नहीं होती है। तो फरमाया अपने घरों को मकाबिर मत बनाओ, कब्रस्तान मत बनाओ अपने घरों को। इन शैताना यनफिरु मिनल बैति अल्लज़ी तुक़रा फीही सूरतुल बकरा, शैतान ऐसे घरों से भागता है जिनमें सूरतुल बकरा पढ़ी जाए। तो शैतान को भगाने की तलकीन की गई है, और वो कैसे? कि घरों को सूरतुल बकरा से आबाद किया जाए। ये जो मैंने बात कही है, और शारहीन ने भी यही बात कही है कि ला तजुलु बुयूतकुम खालियतन अनिल जिक्र, अपने घरों को जिक्र से खाली मत करो, व तिलावा तिलावत से खाली मत करो, व ताअती इताअत से खाली मत करो, मिसलुल मकाबिर, जैसे कि कब्रस्तान होते हैं, कब्रों के अंदर ना जिक्र होता है, ना तिलावत होती है, ना अल्लाह की इताअत होती है। वला तकुनु कुल मौता, और मुर्दों की तरह मत हो जाओ, ला यस्कुरून वला यतलून, मुर्दे ना जिक्र करते हैं ना तिलावत करते हैं। और उसके बाद ये बताया कि अगर घरों को आबाद करना है तो सबसे अफजल और सबसे नफा बख्श चीज घरों के लिए और घर वालों के लिए क्या है? सूरतुल बकरा है। सूरतुल बकरा की एक फजीलत ये भी है, ये आठवीं फजीलत है सूरतुल बकरा की, कि बतलह इसका मुकाबला नहीं कर सकते। जो पीछे हदीस गुजरी है, वला यस्ततीउहा अलबतलह, बतलह इसका मुकाबला नहीं कर सकते। बतलह ये बातिल से बना है, तो बतलह का एक मतलब होता है अहले बातिल। बेशतर उल्मा ने, बल्कि इस हदीस की शरह में जो इसके रावी है माविया, वो खुद रिवायत करते हैं कि बतलह से मुराद क्या है। अबू मामा कहते हैं बिस्सहरा, बतलह से मुराद जादूगर है, क्योंकि जादूगर जो काम करते हैं वो बातिल काम है, तो उनके काम से उनका नाम बना दिया गया कि जादूगर जो काम करते हैं सहर, और जादूगरी क्या है? बातिल काम है। तो उनके काम की वजह से उनका नाम भी बतला कर दिया गया, यानी जो कुछ भी वो लेकर के आते हैं वो क्या होता है? बातिल होता है। इसका क्या मतलब होता है कि जादूगर इसका मुकाबला नहीं कर सकते, इसके बारे में उल्मा के मुख्तलिफ अकवाल हैं। एक कौल तो ये है कि इसके पढ़ने की ताकत जादूगरों के अंदर नहीं है, क्योंकि जादूगर गुमराह लोग हैं, तो गुमराह लोगों को इसके पढ़ने की तौफीक नहीं मिलती, वो इसको नहीं पढ़ पाते, इसको पढ़ने वाले अहले हक हैं।
वो क्योंकि बातिल में ही मुनहमिक रहते हैं तो उनको इसको पढ़ने की तौफीक नहीं मिलती। और बाज लोगों ने कहा है कि बतालाह का मतलब ये होता है जादूगर इसका मुकाबला नहीं कर सकते, मतलब जादू असर नहीं करेगा। अगर आप सूरतुल बकरा अपने घरों में तिलावत करते रहें तो जादूगर कितना भी कोशिश कर लें उनका जादू आपके ऊपर और आपके घर के ऊपर असर नहीं करेगा। जादू कभी असर करता कभी नहीं करता। वैसे भी जादू जो है वो उन असबाब में से जिनका असर बहुत कम होता है। हमारे यहाँ ये बहुत बड़ा मसला है कि थोड़ा सा घर में प्रॉब्लम होता है लोग समझते हैं कि जादू हो गया, तो जादू का असर बहुत होता है। चीजों के असरात के बाद से चीजें अलग अलग होती हैं। कुछ चीजें होती हैं जिनका असर अक्सर होता है, लाजिमन होता है। जैसे आपको भूख लगी खाना खा लेंगे तो पेट भर जाएगा, प्यास लगी है पानी पिएंगे तो प्यास मिट जाएगी। तो कुछ चीजें होती हैं जिनका लाजिमन असर होता है, कुछ चीजें ऐसी होती हैं उनका अक्सर असर होता है। जैसे आप बीमार हैं तो दवा कराएंगे इलाज कराएंगे तो ठीक हो जाएंगे, तो अक्सर जो है वो इलाज का असर होता है, कभी कभी नहीं भी होता है। और कुछ चीजें होती हैं जिनका असर बहुत रेयर होता है। जादू करने की कोशिश बहुत सारे लोग करते हैं लेकिन जादू बहुत कम ही कामयाब होता है, ये हमारे जहनों में आमतौर पर भरा होता है। अलबत्त होता है कामयाब जादू, होता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी जादू हुआ है। तो जादू होता है और जादूगरों का मुकाबला करने के लिए आपके पास जो बहुत बड़ा हथियार अल्लाह ने दिया है वो सूरतुल बकरा दिया है। सूरतुल बकरा को पढ़िए, सूरतुल बकरा की तिलावत का मामूल बनाइए तो जादूगरों का जादू आपके ऊपर, आपके घर वालों के ऊपर, आपके घर के ऊपर असर नहीं करेगा। बाज़ उलमा ने कहा है कि बताला से मुराद सारे अहले बातिल है, जो भी अहले बातिल हैं बातिल की तरफ रगबत रखने वाले, सूरतुल बकरा के साथ उनकी तबीयत मैच नहीं होती। वो जो है सूरतुल बकरा में तदब्बुर करने की उनको तौफीक नहीं मिलती, सूरतुल बकरा को पढ़ने की उनको तौफीक नहीं मिलती, उसके मानी में वो गौर नहीं कर पाते क्योंकि बातिल जो है वो सुस्त होता है, उसको लगाव हक से लगाव नहीं होता। तो सूरतुल बकरा ये अहले हक की नुमाइंदा सूरत है। तो जो बातिल के पैरोकार हैं वो सूरतुल बकरा वो सुस्त होते हैं अपनी सुस्ती की वजह से और बातिल में इन्हिमाक की वजह से उनको सूरतुल बकरा पढ़ने की तौफीक नहीं मिलती। तो सूरतुल बकरा की तौफीक अल्लाह ताला से मांगनी चाहिए। बाज लोगों ने कहा है कि वया तमिल अयकुना मिनल बातिल मानल कसलान, की बातिल का मतलब सुस्त भी होता है कि जो सुस्तड़ आदमी है वो इतनी बड़ी सूरत है कि उसको पढ़ने की उसके अंदर ताकत नहीं होती, वो उसकी तवालत को देख करके उसकी लंबाई को देख करके ही डर जाता है। फिर सूरतुल बकरा की फजीलत यह है कि इसमें सबसे अजीम आयत कुरान मजीद की है आयतुल कुर्सी। आयतुल कुर्सी बहुत अजीम आयत है, उसकी बहुत सारी फजीलतें इंशाअल्लाह ताला जब उस आयत की तफसीर का जिक्र आएगा तो उसकी फजाइल हम बयान करेंगे। यहाँ पर मैंने उसके फजाइल के बारे में अहदीस नहीं जिक्र किए, आप तमाम हजरात जो है वो उस आयतुल कुर्सी की फजीलत तो जानते ही हैं, तो उस जो है तफसीलात में जाने की यहाँ पर जरूरत नहीं है। तो इसमें सबसे अजीम आयत है कुरान मजीद की, ये भी खसूसियत है सूरतुल बकरा की। सूरतुल बकरा की ये भी खसूसियत है कि सूरतुल बकरा इसकी आखिरी दो आयत की खसूसी फजीलत आई है। अल्लाह के नबी सबने फरमाया अल आयतानि मिन आखिरी सूरतुल बकरा मन क़रअ बिहिमा फी लैलतिन कफ़ताहु, कि सूरतुल बकरा के आखिर की जो दो आयतें हैं जो उनको रात में पढ़ लेगा ये आयतें उसके लिए काफी हो जाएंगी, काफी हो जाएंगी आयतें उसके लिए। बस सूरह बकरा की दो आयतें पढ़ ले काफी, इसलिए जो लोग रात के अज़कार का सुबह के अज़कार का मामूल बनाते हैं उनको अपने अज़कार में सूरतुल बकरा की आखिरी दो आयतों को भी शामिल कर लेना चाहिए। काफी हो जाएंगी का क्या मतलब है, इमाम नवी रहमतुल्लाह फरमाते हैं क़िला मअनाहु कफ्ता मिन क़ियामिल लैल, एक माना तो ये कहा गया है कि क़ियामुल लैल से काफी हो जाएगी, यानी अगर आपने दो आयतें पढ़ ली तो क़ियामुल लैल का सवाब आपको मिलेगा, आपकी तरफ से काफी है कि गोया कि आपने क़ियामुल लैल कर लिया। वकील अमीन शैतान, और बाज लोगों ने भी कहा है कि काफी हो जाने का मतलब शैतान की तरफ से काफी हो जाएंगी, फिर शैतान आपका मुकाबला नहीं कर सकता, आपको तकलीफ नहीं पहुंचा सकता, आपको वसवसे में नहीं डाल सकता। खासतौर पर रात में शैतान ख्वाब में आकर के बुरे बुरे ख्वाब आपको दिखाता है और फिर सुबह आकर के फजर की नमाज आपसे छुड़वाता है और वो आपके नाकों पर ही रात गुजारता है और सुबह आपको उठने नहीं देता फजर के लिए। तो अगर आप सूरतुल बकरा पढ़ लें, सूरतुल बकरा की आखिरी दो आयतें पढ़ लेंगे तो इंशा अल्लाह ताला ये आयतें शैतान की तरफ से आपके लिए काफी हो जाएंगी और शैतान के फितनों, शैतान के वसवसों, शैतान की तकलीफों, उसके ईजा से आपकी हिफाजत करेंगी, आपकी आपकी सिक्योरिटी आपको रात भर फराहम करेंगी। ये वकील अमीन अल आफात, और ये भी कहा गया है कि यहाँ आफात मुराद है कि आफात से काफी हो जाएंगी, आफतें जो आती हैं कभी रात में इंसान पर नाजिल होती हैं इंसान उससे बच जाएगा, अल्लाह ताला उसको सिक्योर कर लेगा। वह यहतमिलो मिनल जमी, कहते इमाम नवी रहमहुल्ला की, और ये सारी चीजों का एहतमाल मौजूद है, यानी हो सारी चीजों का फायदा हो सकता है कि आपको क़ियामुल लैल का भी सवाब मिल जाए, शैतान से भी आप बच जाएं और आफतों से भी आप बच जाएं। तो ये भी आखिरी दो आयतों की खुसूसी फजीलत अहादीस के अंदर आई है। हज़रत नुमान इब्ने बशीर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं अल्लाह के नबी से रिवायत करते हुए, चलिए मैं थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ, ये जब सूरतें जब ये आयतें आएंगी
तो इंशाअल्लाह ताला उसके हम अलग से तफसीरात देख लेंगे, या नोट्स में मैंने वो तर्जुमा लिख दिया, वो इंशाअल्लाह ताला पढ़ लीजिएगा। इसकी मैं चाहता हूँ कि कम से कम फजीलत आज खत्म हो जाए। ग्यारहवीं फजीलत ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को जो है असहाब सूरत बकरा कह करके पुकारा है। यानी सहाबे कराम तो पूरा कुरान ही पढ़ने वाले थे, वो तो कुरान को सुबह शाम पुकारते थे, लेकिन कभी कभी क्या होता है कि सूरत की फजीलत की वजह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर अपने सहाबा को कहा या असहाब सूरत बकरा। हुनैन के मौके पर जब जंग जो है वो बहुत सख्त तरीन छिड़ी, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्बास को आवाज दी कि अब्बास तुम आवाज लगाओ, क्या असहाब सूरत बकरा, ए सूरह बकरा वालों। तो ये समझिए कि इसकी खुसूसी फजीलत थी ना, इसलिए सहाबे किराम को जो है कहा गया ए सूरह बकरा वालों। खासतौर पर बाज़ उलमा ने कहा कि यहाँ पे अंसार मुराद थे, क्योंकि सूरह बकरा जो है वो मदीना के अंदर नाजिल हुई है, और फिर वो लोग खासतौर पर जो उस नजूल के वक्त वहां पर मौजूद थे। तो ये भी एक उस सूरत की फजीलत है कि ये खसूसियत और कहीं किसी सूरत को नहीं मिली कि अल्लाह के नबी ने अपने सहाबा को या असहाबा सूरत इखलास कहा हो, या असहाबा सूरा अली इमरान कहा हो, या असहाबा सूरत अनफाल कहा हो। ये सिर्फ सूरह बकरा की फजीलत है, यानी अल्लाह के नबी अपने सहाबा से बहुत मोहब्बत करते थे, तो खसूसी तौर पे जब उनको पुकारना हुआ तो एक नाम अपने सहाबा को ये दिया या असहाबा सूरत बकरा, ऐ सूरह बकरा वालो, यानी उनको आगे बढ़ाया और उनको हिम्मत दी कि तुम आगे बढ़ो। और खासतौर पर इसलिए सूरह बकरा में जिहाद का हुक्म नाजिल हुआ था, तो वो जिहाद पर उभारने के लिए और अल्लाह ताला के रास्ते में डट करके मुकाबला करने के लिए वो जिहाद की भी बहुत खूबसूरत खूबसूरत आयतें इंशाअल्लाह ताला सूरतुल बकरा में आएंगी। सूरह बकरा बहुत प्यारी सूरत है, उसमें बहुत मजामी इंशाअल्लाह ताला आएंगे। इसलिए मैंने प्रोमो में ये बात कही थी कि सूरतुल बकरा जो है वो सिर्फ सूरत नहीं है, एक पूरा कंप्लीट कोर्स है इस्लाम का। बहुत सारा मजामीन के अंदर तनव्वो है, इबादात भी है, मामलात भी है, इंशाअल्लाह ताला वो सारी चीजें हम लोग डिटेल में जाकर के देखेंगे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को सूरह बकरा से मंसूब करके उनको पुकारा या असहाबा सूरत बकरा। इससे भी हमको समझ में आता है कि सूरह बकरा की खुसूसी फजीलत है ये। अच्छा देखिए, एक मैं इस मैंने ये लिख तो दिया लेकिन मैं इसको यहाँ पर जिक्र करना भूल गया। बारहवीं फजीलत यह है कि हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने एक मरतबा, ये सही बुखारी की रिवायत है, सही मुस्लिम की भी रिवायत है, कि मीना में जो है उन्होंने एक खास मकाम पे जाकर के रमी जमरात कहा, रमी की, और कहा कि ये वो जगह है जहां से उस शख्स ने रमी की थी जिस पर सूरह बकरा नाजिल हुई है। ये अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने कहा खास तौर पे, यानी अल्लाह के नबी हमको तो पूरा कुरान ही नाजिल हुआ है, लेकिन रमी जमरात के मौके पर खास तौर पर कहा कि ये वो जगह है जहां पर जो है वो शख्स ने आकर के रमी की थी जिस पर सूरह बकरा नाजिल हुई। अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने कहा, इसका मतलब अब्दुल्ला इब्ने मसूद भी सूरह बकरा को अहमियत देते थे। उल्मा ने उसकी तावील भी की है कि क्यों खास तौर पे सूरह बकरा का नाम वहां पर लिया, अल्लाह के नबी तो पूरा कुरान नाजिल हुआ था, अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने ये क्यों कहा कि ये उस नबी की जगह है, उस नबी का मकाम है जिस पर सूरह बकरा नाजिल हुई थी। तो बाज़ लोगों ने कहा क्योंकि सूरतुल बकरा में बहुत कसरत से अहकाम जिक्र हुए हैं, तो उसकी वजह से उसका जिक्र खास तौर पर कहा कि फजीलत वाली सूरत है, मकाम वाली सूरत है, तो उसको अल्लाह के नबी की तरफ मनसूब करके कहा। और बाज़ लोगों ने कहा कि क्योंकि सूरतुल बकरा में हज के मनासिक का जिक्र बहुत मौजूद है, इसलिए हज के उस खास मौके पर सूरह बकरा का हवाला देके फरमाया कि वो नबी जिस पे सूरह बकरा नाजिल हुई थी उसने यहां से रमी की है। तो ये भी सूरह बकरा की एक फजीलत है। इसी तरह से सूरह बकरा उन सूरतों में से है जिनके सीखने वाले को हिब्र कहा जाता है। हिब्र कहा है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। हिब्र का मतलब होता है हब्र का मतलब होता है आलिम। तो सूरह बकरा उन सूरतों में से है जिनको सीखने वालों को हब्र कहा गया। आपने एक लफ्ज अक्सर सुना होगा अहबार का, कुरान मजीद में इत्तखजु अहबारहुम व रुहबानहुम, कि जो नसारा हैं ईसाई उन्होंने अपने अहबार यानी उलमा को और अपने राहिबों यानी पादरियों को अपना रब बना लिया। तो हब्र का मतलब होता है आलिम, इसीलिए हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु को हब्रुल उम्मा कहा जाता है, उम्मत का आलिम। हब्र का मतलब मेरे ख्याल से डिक्शनरी में इंक होता है, रोशनाई जिसको हम कहते हैं, उसी से फिर आलिम बना, क्योंकि आलिम जो है वो लिखता है पढ़ता है, तो उसको गालिबन ऐसा मुझे याद आ रहा है कि हब्र का मतलब जो है वो रोशनाई होता है। हब्र का मतलब यहाँ पर है आलिम। तो हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला फरमाती हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह हदीस परवी है कि मन अखज़ सब अल अव्वल फहुवा हब्रुन, कि जो इब्तिदा की सात सूरतें सीख ले वो हब्र है। अल्लाह के नबी ने फरमाया जो इब्तिदा की कुरान मजीद की सात सूरतें ले ले, अखज़ा का मतलब होता है लेना, तो लेने से मुराद सिर्फ उसको हिफ्ज करना नहीं है, बल्कि उसके अंदर तफक्कुह हासिल करना, उसके मानी को समझना, उसके अंदर जो अहकाम बयान किए गए उनको समझना। तो इब्तिदा की
سات سورتیں جو آدمی سیکھ لے وہ عالم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عالم کی تعریف کی ہے. اور وہ سات سورتیں کون کون سی ہیں؟ وہ سات سورتیں سورہ بقرہ، آل عمران، امام شوقانی کی فتح القدیر ہے اس کے حوالے سے میں ذکر کر رہا ہوں، سورہ بقرہ، آل عمران، نساء، مائدہ، انعام، آراف اور یونس. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ یہ سات سورتیں جو سیکھ لے وہ اس امت کا حبر ہے، اس امت کا عالم ہے، اس کا مقام یعنی خصوصی طور پہ. اب یہ سات سورتوں میں سب سے پہلے کون سی سورت ہے؟ سورت البقرہ ہی ہے، تو اس سے بھی سورت البقرہ کی فضیلت سمجھ میں آتی ہے. اسی طرح سے صحابہ کرام جو ہیں وہ ایسے لوگوں کو بہت اپنے یہاں بڑا مقام دیتے تھے جو سورت البقرہ میں تفقہ کو حاصل کر لے، سورت البقرہ کو سیکھ لے. تو صحابہ کے یہاں سیکھنے سے مراد صرف حفظ کرنا نہیں ہوتا تھا، یعنی صحابہ کا جو طریقہ تھا، بعض روایتوں کے اندر آتا ہے کہ صحابی کہتے ہیں کہ ہم دس دس آیتیں اللہ کے نبی سے پڑھتے تھے، دس آیتیں پہلے لے لیتے اور اس کو یاد بھی کرتے، اس کے اندر جو علم و عمل کی باتیں ہوتی، جو ایمان و عمل کی باتیں ہوتی وہ سیکھتے. جب دس آیتوں کو پورا اچھی طرح سے سمجھ لیتے، ایمان و عمل اس سے سیکھ لیتے، پھر آگے کی دس آیتیں، پھر آگے کی دس آیتیں. اس لیے قرآن مجید سیکھنے میں صحابہ کو زیادہ وقت لگتا تھا. تو لینے کا مطلب ہوتا ہے صرف حفظ کرنا نہیں ہوتا، لینے کا مطلب ہوتا ہے اس کے اندر تفقہ اور اس کے معنی کی گہرائی تک کے پہنچنا، اور اس پر ایمان بھی لے آنا، اس پر عمل بھی کرنا. تو حضرت انس کہتے ہیں کہ اذا کان الرجل اذا قرأ البقرہ و آل عمران یعد فینا عظیماً، کہ ہم میں یہ صحابہ کا معاملہ ہے. ہاں آپ سوچیے، صحابہ تو سبھی اچھے علم والے ہیں، ان کو اللہ کے نبی کی صحبت میسر تھی اور اللہ کے نبی سے انہوں نے قرآن سیکھا تھا، پر صحابہ میں بھی وہ صحابہ جو سورۃ البقرہ اور آل عمران پڑھتے تھے، یعد فینا عظیماً، حضرت انس کہتے ہیں کہ ہمارے درمیان اس کو عظیم سمجھا جاتا تھا. بعض روایتوں میں آتے جدہ فینا، اس کے ہمارا مقام بڑھ جاتا تھا کہ ارے یہ سورہ بقرہ کا عالم ہے، یہ سورہ آل عمران کا عالم ہے، اس نے سورہ بقرہ سیکھی ہوئی ہے، سورہ آل عمران سیکھی ہوئی ہے. تو جو سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران سیکھ لیتے، صحابہ کے ہاں صحابہ اس کو بڑا سمجھتے تھے. تو آپ سوچیں کہ سورت کی کتنی اہمیت صحابہ کرام کے ہاں تھی. اچھا دیکھیے، وہ جو میں نے اوپر ایک پوائنٹ ذکر کیا تھا، اس کو یہاں پہ اصل میں نے وہ حدیث یہاں پہ ذکر کی ہے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے اللہ کے نبی کا ذکر کیا، تو عبداللہ ابن ان ناسن رما عبداللہ بن من بطن الوادی، کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے وادی کے اندر کھڑے ہو کر کے جب رمی کی تو ان سے کہا گیا کہ کچھ لوگ تو وادی کے اوپر جا کر کے رمی کرتے ہیں، تو انہوں نے فرمایا والذی لا الہ غیرہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، ہذا مقام الذی، یہ وہ مقام ہے اس شخص، ہذا مقام الذی، یہ اس شخص کا مقام ہے، ہذا مقام الذی انزلت علیہ سورۃ البقرہ، یہ اس شخص کا مقام ہے جس پر سورۃ البقرہ نازل ہوئی تھی. تو یہ سورۃ البقرہ کی خصوصی فضیلت ہے، اور علماء نے کہا ہے، یہ فقہ الاسلام بلوغ المرام کی شرح ہے، شارح کہتے ہیں کہ خص البقرہ بذالک لطولہا، سورہ بقرہ کا خاص طور پہ ذکر کیا اس کی طوالت کی وجہ سے، یا اس کے مقام کی بلند ہونے کی وجہ سے، یا پھر یہ کہ اس میں احکام کثرت سے بیان کیے گئے، اس وجہ سے خاص طور پہ عبداللہ ابن مسعود نے سورۃ البقرہ کا ذکر کیا. اور بعض لوگوں نے کہا کہ اکثر افعال حج جو ہے وہ کیونکہ سورۃ البقرہ کے اندر بیان ہوئے، اس لیے سورۃ البقرہ کا خصوصی طور پہ تذکرہ کیا. سولہویں فضیلت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو سورتیں تورات کی جگہ پر دی گئی ہیں ان میں سے ایک سورۃ البقرہ بھی ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اوتی تو مکان تورات السبعت طوال، کی جو شروع کی سات لمبی سورتیں ہیں مجھ کو تورات کی جگہ پر وہ دی گئی، یعنی ان سات، تورات کا اپنا ایک مقام ہے، ایک پورے نبی کو تورات دی گئی، اللہ کے نبی کو تورات کے بدلے میں سات سورتیں دی گئی ہیں. تو ان سات سورتوں میں کون سی ہے؟ ایک سورۃ البقرہ بھی ہے، یہ بھی سورۃ البقرہ کی ایک فضیلت ہے. سورۃ البقرہ کی ایک فضیلت یہ بھی کہ صحابہ کرام خوب محنت کر کے سورۃ البقرہ کو یاد کرتے تھے، اس کے سیکھنے میں محنت کرتے تھے. اس لیے ابن سعد کی ایک روایت ہے جس کو انہوں نے طبقات میں روایت کیا ہے، ان ابن عمر تعلم سورۃ البقرہ فی اربع سنین، کہ ابن عمر نے 40 سال، نعوذ باللہ، ابن عمر نے 4 سال تک کے سورۃ البقرہ کو یاد کیا. یہ بھی فضیلت اسے سمجھ میں آتی ہے. اور میں نے بتایا کہ صحابہ کرام جب کوئی سورت پڑھتے تھے یا قرآن سیکھتے تھے تو وہ یہ ہماری طرح نہیں ہوتا تھا بس یاد کر لیا، وہ 10-10 آیتیں لے کر کے ان میں غور و فکر کرتے تھے، ان میں ایمان کی جو حوالے ہوتے تھے ان میں غور کرتے تھے اور اس پر عمل کرتے تھے 10-10 آیتیں کر کے. تو ابن عمر کو سورۃ البقرہ یاد کرنے میں 4 سال لگے، یہ روایت صحیح ہے. رمی کا مطلب ہوتا ہے کنکر مارنا. تو
सूरतुल बकरा को सीखने में सहाबे किराम बहुत मेहनत करते थे। इब्ने उमर, हजरत उमर के बारे में एक बहुत मशहूर रिवायत है, बहुत सारे उलमा उसको जिक्र करते हैं, बल्कि मैंने भी प्रोमो में उसको जिक्र किया है कि हजरत उमर जो है 12 साल तक के सूरतुल बकरा सीखते रहे। ये बहुत मशहूर है क्योंकि मुफस्सरीन ने आमतौर पर इसको जिक्र किया है और खासतौर पर जो आसार होते हैं ऐसे सहाबे किराम के उसको बयान करते हुए बहुत ज्यादा सेहत और ज़ौफ़ का ख्याल नहीं रखा जाता, इसलिए आमतौर पर जो है वो उलमा इसको जिक्र करते हैं कि हजरत उमर ने 12 साल तक के सूरतुल बकरा को समझा, सूरतुल बकरा को सीखा और उसके बाद जब 12 साल में सूरतुल बकरा उन्होंने मुकम्मल की तो उसके बाद उन्होंने ऊँटों को ज़बह किया। आज तहकीक करते हुए मुझे ये बात पता चली कि वो असर जो है हजरत उमर का वो ज़ईफ़ है। ये एक किताब मुझको मिली अलकिफाया फी तफसील मासूर फी तफसीर बिल मासूर वद्दिराया, ये तफसीर की किताब है और ये किताब मुझको मिली और उसके जो मुहक्किक हैं उन्होंने ये बताया है कि हजरत उमर से जो ये असर मनकूल है कि उन्होंने 12 साल तक के सूरह बकरा को सीखा है। ये इमाम बहकी ने शौगुल ईमान में इसको रिवायत किया है, लेकिन ये रिवायत इस सनद के अंदर प्रॉब्लम है, इसके बाद रावियों में प्रॉब्लम है, तो हजरत उमर से ये बात साबित नहीं है। मैंने भी उसको जिक्र कर दिया इसलिए वजाहत करना जरूरी था। अलबत्ता आसार के बारे में बता दूं कि वो जो सहाबा के आसार होते हैं उसमें आमतौर पर उतनी सख्ती सनदों में नहीं की जाती जितना अल्लाह के नबी की हदीस में की जाती है। जो मरफू हदीसें होती हैं उसमें ज्यादा सख्ती होती है और जो सहाबे किराम के अपना अमल होता है उसके अंदर उतनी सख्तियां सनद की नहीं होती। गालिबन इसी वजह से उलमा आमतौर पर इसको बयान कर देते हैं कि इतनी सख्ती इसके अंदर नहीं की जाती सहाबे किराम के उसके अंदर, लेकिन हमको ये बात पता होनी चाहिए कि हजरत उमर के बारे में जो ये बात मनकूल है, और क्योंकि मैंने खुद प्रोमो में कही है, बड़े उलमा ने उसको जिक्र किया तो मैंने उन पर एतमाद करते हुए वो बात कही थी, लेकिन बाद में तहकीक से ये बात पता चली कि हजरत उमर के बारे में ये बात साबित नहीं है कि उन्होंने सूरतुल बकरा 12 साल के अंदर याद किए या 12 साल के अंदर उसको सीखा है। सूरतुल बकरा की फजीलत में खास तौर पे ये हदीस जो है वो हमको समझना चाहिए कि सूरतुल बकरा जो है उसका मकाम कितना बुलंद है। अल्लाह के नबी सल्लम के बहुत मशहूर सहाबी हैं हजरत उसैद बिन उजैर रजी अल्लाह तआला, बल्कि अपने कबीले के सरदार भी गालिबन बात में हजरत साद इब्ने मुआज़ के बाद बनाए गए थे। तो हजरत उसैद बिन उजैर एक मरतबा रात में सूरतुल बकरा पढ़ रहे थे और उनका जो घोड़ा था वो बांधा हुआ था, जो तबीला होता होगा घोड़े का वहां पर बांधा हुआ था और उनका बच्चा वहीं घोड़े के पास बैठा हुआ था। तो जब हजरत उसैद बिन उजैर सूरतुल बकरा पढ़ते तो वो घोड़ा बिदकने लगता, वो बिल्कुल पैर मारने लगता, जैसे जानवर बिदकता है ना, घोड़ा जो है हिनहिना करके बिल्कुल बिदकता है और अपना पैर ऊपर उठाता है। तो जैसे ही सूरतुल बकरा पढ़ते जालतिल फरस, वो बिल्कुल हिनहिनाने लगता और बिल्कुल बिदकने लगता, कूदने लगता, और जैसे ही सूरतुल बकरा पढ़ना छोड़ देते रुक जाते वैसे ही वो घोड़ा भी जो है वो रुक जाता। फिर सूरतुल बकरा पढ़ते फिर वो जो है वो बिदकना शुरू कर देता। तो उन्होंने कई मरतबा ये देखा कि जैसे ही मैं पढ़ रहा हूँ वो जानवर उछलना शुरू कर दे रहा है और जैसे ही मैं रुक जा रहा हूँ तो वो जो घोड़ा है वो रुक जा रहा है। और उनका बेटा था यहया, यहया बिन उसैद, वो करीब में ही जानवर के बैठा हुआ था, तो उनको डर था कि कहीं ऐसा ना हो कि ये जानवर जो है अपने पैरों से मेरे बच्चे को रौंद दे और उसको तकलीफ पहुंचा दे। तो वो बच्चे पर शफकत करते हुए रुक गए और बाहर जब निकले और आसमान की तरफ उठा करके देखा चेहरा अपना, तो ये देखा कि आसमान में छतरी की तरह कोई चीज है और उसमें जो है वो चिराग की तरह कुछ चमक रहा है। जब आंख उठा करके आसमान में देखा तो ये देखा उन्होंने कि ये कोई छतरी की तरह एक कोई जो है रोशन सितारे जो है गोया कि उसके अंदर हुआ और बिल्कुल एक साया वैसा उन्होंने कोई एक चीज देखी। तो दूसरे दिन सुबह वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और अल्लाह के नबी सल्लम से पूरा अपना मामूल बयान किया कि अल्लाह के नबी सल्लम ऐसा ऐसा मैंने देखा और ऐसा ऐसा मेरे साथ मामला पेश आया कि मैं सूरतुल बकरा पढ़ रहा था और जब मैं पढ़ूं तो मेरा जानवर भी तकने लगे और जब मैं रुक जाऊं तो वो भी रुक जाए और जब मैं बाहर निकला तो मैंने आसमान पे छतरी की तरह देखा जिसके अंदर जो है वो रोशन चराग की मानिंद थे। तो मैं जो है इस डर से कि कहीं मेरा बच्चे को नुकसान न पहुंचा दे घोड़ा तो मैं रुक गया। तो अल्लाह ने फरमाया तुमको पता है वो क्या था? फरमाया तिल कल मलाइका दनत लिसौती, ये फरिश्ते थे जो तुम्हारी कुरान की आवाज सुनकर के करीब आए थे। वलौ क़रअता लअस्बहता यंज़ुरुन नासु इलैहा ला ततवारा मिन्हु, और अगर तुम इस किरात को नहीं छोड़ते, तुम पढ़ते रहते सूरतुल बकरा, तो ये फरिश्ते नीचे उतरते उतरते यहीं पर खड़े हो जाते, यहाँ तक कि लोग फरिश्तों को देख लेते और वो फरिश्ते उनसे हिजाब नहीं करते, उनसे छुपते नहीं। अगर तुमने तिलावत नहीं रोकी होती तो ये फरिश्ते, यानी फरिश्ते हर कुरान मजीद की जो मजलिसें होती हैं, अल्लाह के जिक्र की मजलिसें होती हैं, तिलावत होती हैं, फरिश्ते उस पर साया फगन हो जाते, फरिश्ते मौजूद होते हैं कुरान पढ़ते वक्त। तो अगर तुम पढ़ते तो ये फरिश्ते तुम्हारी आवाज़ सुन करके आए थे। ये जो शैतान भाग जाता है ना घरों से, क्यों भागते? क्योंकि फरिश्ते आ जाते हैं।
तो फरिश्ते जो है वो साया फगन वो जो है आए थे तुम्हारी आवाज सुन करके, तुम्हारा कुरान सुनने के लिए। और अगर तुम कुरान पढ़ना बंद नहीं करते तो फरिश्ते जाते नहीं, वो तुम्हारा कुरान सुनने के लिए मौजूद रहते, यहाँ तक कि लोग उन फरिश्तों को देख लेते। तो ये भी सूरतुल बकरा की एक फजीलत है, उस फजीलत में उलमा ने ये रिवायत भी जिक्र की है कि फरिश्ते उसके सुनने के लिए आसमानों से उतरते हैं। 19वीं फजीलत ये है, यानी ये अहमियत है सूरतुल बकरा की, कुरान मजीद की सबसे तवील सूरत है। तो तवील सूरत होने की वजह से इसमें तवील सूरत का सबसे बड़ा फायदा तो ये कि आप पढ़ेंगे तो आपको सवाब ज्यादा मिलेगा, क्योंकि जितने ज्यादा आप कुरान पढ़ते हैं उतने ज्यादा आपको सवाब मिलता है। और अल्लाह के नबी ने तो जो मिसाल बयान की है सवाब वाली, उसमें सूरतुल बकरा ही की आयत को बतौर मिसाल पेश किया है ना। अल्लाह के नबी फरमाया कि हर हर्फ पर 10 नेकियां दी जाती हैं, और मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है, मीम एक हर्फ है। तो अलिफ लाम मीम से तो सूरतुल बकरा ही की शुरुआत हो रही है। तो क्योंकि ये सूरत लंबी है तो इसकी जो तिलावत का मामूल बनाएगा उसको सवाब ज्यादा मिलेगा, और क्योंकि सूरत लंबी है तो जाहिर सी बात है इसमें ईमान की बातें भी बहुत सारी हैं, अकीदे की बातें बहुत सारी हैं, अल्लाह का नाम बहुत ज्यादा आया है, और ईमान के सारे अरकान का जिक्र आया है, इबादात के सारे अरकान का जिक्र आया है। तो इसका तवील, इस सूरत का तवील होना भी इसकी एक फजीलत का बायस है। और 20वीं खसूसियत इसकी यह है कि इसके मजामीन में बहुत जामईयत है, वो जो मैंने शुरू में ही आपको बताया कि सूरतुल बकरा जो है ना वो एक तरह से मदनी सूरत है। एक तो ये कि मदनी सूरत होने की वजह से अहकाम में तनव्वु बहुत है। जब तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे तब तक ज्यादा फोकस उसूल दीन पर था, अकीदों पर था, तौहीद पर था, ईमानियात पर था। जब मदीना में आ गए हैं तो मजामीन मुख्तलिफ हो गए, फिर एक इस्लामी रियासत कायम हो गई है, एक इस्लामी सोसाइटी कायम हो गई है, तो अकीदे पर तो जोर ही है, मदीना भी जोर था, अकीदे पर मदीना में भी जोर था, मक्का में भी जोर था, पर अकीदे के साथ साथ अब क्योंकि रियासत कायम हो गई है तो सियासी मौजूदात पर आपको बहुत सारा अहकाम आपको सूरतुल बकरा के अंदर मिलेंगे। मुसलमानों का स्टेट कैसा होना चाहिए, उनका नेशन कैसा होना चाहिए, उनका मुल्क कैसा होना चाहिए, जो स्टेट के अहकाम हैं, पॉलिटी जो एक इस्लाम की, इस्लाम का जो सियासी निज़ाम है, एक पॉलिटिकल सिस्टम, उसका एक आपको चेहरा दिखाई देगा सूरतुल बकरा के अंदर। फिर रियासत कायम हो गई है, हिजरत करके लोग आ गए हैं, तो अब एक रियासत के कायम होने के साथ साथ अब दुश्मनों के भी हमले हर तरफ से हो रहे हैं, तो जो एक मुसलमानों का डिफेंस का निज़ाम है वो आपको सूरतुल बकरा में दिखाई देगा। फिर सूरतुल बकरा में ये कि रियासत कायम हो गई है, अब औरत हैं मर्द हैं, उनके आपसी ताल्लुकात हैं, निकाह हो रहा है, तलाक हो रहा है, खुला हो रहा है, तो निकाह और तलाक और खुला के बहुत सारे अहकाम आपको सूरतुल बकरा के अंदर मिल जाएंगे। मेरे ख्याल से आप सूरतुल बकरा पढ़ लें तो आपके लिए काफी है कि आप निकाह और तलाक के बेशतर मसाइल आपको सूरतुल बकरा ही से आप सीख लेंगे। तो निकाह तलाक हो रहा है, फिर वो आपसी मियां बीवी के ताल्लुकात कैसे होने चाहिए, रंजिशें हो रही हैं, ये सब, ये सारी चीजें मक्का में मौजू नहीं बन सकती थी ना, मक्का में तो ईमान बचाना ही मुश्किल हो गया था, तो वो मक्का में, वो मक्की सूरतों में वो मजमून नहीं मिलेंगे जो मजामीन आपको सूरतुल बकरा में और सारी मदनी सूरतों के अंदर मिल जाएंगे। तो निकाह और तलाक वगैरह क्या काम। फिर अच्छा, मुसलमान जो है अब वो तौहीद में मजबूत हो गए और अब ये रियासत कायम हो गई, मुसलमानों का एक शहर कायम हो गया, तो शहर जो है वो खरीदो फरोख के बगैर नहीं चलेगा, तिजारत के बगैर नहीं चलेगा, सोसाइटी है तो सोसाइटी में खरीदो फरोख भी होगा, तिजारत भी होगा। तो आप देखेंगे कि माल से मुतालिक बहुत सारे अहकाम आपको सूरतुल बकरा के अंदर मिल जाएंगे, तिजारत से मुतालिक अहकाम आपको मिल जाएंगे, बल्कि जो कुरान मजीद की सबसे बड़ी आयत है वो भी आपको सूरतुल बकरा में मिलेगी, और उसका ताल्लुक किससे है, उसको ताल्लुक कर्ज से है। तो माली अहकाम भी, जो व्यू के अहकाम है, माल के अहकाम है, वो भी आपको सूरतुल बकरा के अंदर मिल जाते हैं। इसी तरह जो है वो इबादात तकरीबन सारी, यानी रोजे की आयतें सूरतुल बकरा में है, हज के मुतालिक अहकाम सूरतुल बकरा में, सदकात और खैरात से मुतालिक तफसीलात सूरतुल बकरा के अंदर बहुत ज्यादा मौजूद है। तो जो इबादात हैं उनकी भी बहुत तफसीलात आपको सूरतुल बकरा के अंदर मिल जाती हैं। तो मजामीन में डाइवर्सिटी बहुत है, मजामीन में तनव्वो बहुत है। इसलिए एक राय हमारे यहाँ तफसील की क्लास में ही आई थी कि हम लोग अम्मा एतसालून से और अम्मा पराह पहले खत्म कर दें फिर सूरतुल बकरा की तरफ आए, लेकिन मैंने खास तौर पर कहा कि अगर आप वाकईतन दीन के एक अच्छे तालिबे इल्म हैं और इल्म में गहराई आप पैदा करना चाहते हैं, सूरतुल बकरा इंशाल्लाह ताला आपकी जिंदगी का जो एक मुतालबा होता है दीन को सीखने का, एक मरतबा सूरतुल बकरा आप खत्म कर दे तो मुतालबा इंशाल्लाह ताला पूरा हो जाएगा। जो एक तकाजा होता है कि दीन को सीखना है, तो आप सोचिए सहाबे किराम के यहाँ सूरतुल बकरा पढ़ने वालों को बड़ा समझा जाता था कि इन्होंने सूरतुल बकरा खत्म कर ली है। तो इंशाल्लाह ताला सूरतुल बकरा हम भी खत्म करेंगे, अल्लाह ताला हम सबको इस्तेकामत अता फरमाए। मैं समझ रहा हूँ कि एक लंबा जो है हमारा वक्फा जाएगा, सूरतुल फातिहा में बहुत ज्यादा तफसील में मैं गया हूँ, लेकिन सूरतुल बकरा में इंशाल्लाह ताला हम उतनी तफसील के अंदर तो नहीं जाएंगे, लेकिन कोशिश ये करेंगे कि आयतों को गहराई से समझ लें, कोई आयत पढ़ें तो कोई पहलू ऐसा बाकी ना रह जाए कि जिसके बारे में हमारे लिए कंफ्यूजन रह जाए।
जैसे हमने फजीलत को इतना तफसीलात से देख लिया, मेरे ख्याल से कोई तफसीर जो है आपको उर्दू में तो कम से कम ऐसी नहीं मिलेगी लिखी हुई जिसमें इतनी तफसील के साथ सूरतुल बकरा की फजीलत का बयान किया गया हो। तो इस पे मैं भी बहुत मेहनत कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और आपसे भी उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी खूब मेहनत करके इंशाअल्लाह ताला इस्तेकामत दिखाएंगे, क्योंकि ये एक लंबा लंबा सफर है और इसका ये पहला कदम है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत इस हिसाब से अपने आप को खुशनसीब समझता हूँ, और मैं आप लोगों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि सूरतुल फातिहा में आप लोगों ने साथ दिया। आप लोग साथ देंगे तो ये क्लास चलती रहेगी। वैसे तो हम इखलास के साथ शुरू करें तो चार लोग भी रहें तो भी अल्लाह ताला के अजर हमारा जो है वो कन्फर्म ही है, लेकिन ज्यादा लोग फायदा उठाएं तो अजर ज्यादा हो जाता है। तो आपसे मैं उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह ताला ये हमने जो पहला आगाज किया है सूरतुल बकरा का, इंशाअल्लाह ताला आखिर तक के आप लोग हमारा साथ देंगे, बल्कि पूरे कुरान तक के साथ देंगे। हमारा इरादा ये है कि पूरे कुरान की तफसीर एक मरतबा हो जाए और पूरा कुरान जो है वो तफसीर में वीडियो की शक्ल में महफूज हो जाए। तो यहाँ पे हम लोग आज के दर्स का इख्तिताम करते हैं। फिर सूरतुल बकरा के मुतालिक बाज़ ज़ईफ़ अहादीस भी आई हैं, वो भी हमको एक मरतबा देख लेना चाहिए। और फिर सूरतुल बकरा के तारुफ़ में उसका ज़माना नुज़ूल क्या है और दूसरी तारुफ़ की चीज़ें, फिर इंशाअल्लाह ताला सूरतुल बकरा का आगाज़ हम तफसीर का करेंगे। तकरीबन तारुफ़ वाली बात मुकम्मल हो गई है, कुछ एक चीज़ें बाकी रह गई हैं जिसको इंशाअल्लाह हम लोग अगले दर्स में ख़त्म करके जल्दी से फिर बाकायदा तफसीर का आगाज़ कर देंगे। यहीं पर हम लोग आज के दर्स का इख्तिताम करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।